एवरीवन, वेलकम टू द सेशन। ऑनलाइन स्टूडेंट्स, कैन यू प्लीज जॉइन विद द वीडियो। गुड आफ्टरनून। So once again welcome, and we will start with some of the very basic aspects of the optional. Right? So basically we will discuss about we will have a view of the syllabus, we will have a view of the previous year questions. In the previous year questions we will basically discuss about the weightage of each paper. Each subject basically. We will discuss about the structure of question paper. Right? Then how to score good. How to score high, that is 300 plus. Then what should be your daily schedule? To master the optional. Right? And we will see the mark sheets of the toppers. Right? So the purpose of today's session is a special session. The purpose of today's session is to give you a 360 degree view of the optional, right? And to basically, you know, it is not a subject discussion, it is not a concept discussion. Nahin. Next mein.
कोई मिसकम्युनिकेशन हुआ होगा, नेक्स्ट वीक से होगा OT, यही क्लासेस। हाँ, सो बेसिकली इन दिस सेशन द पर्पस इज टू गिव यू ए 360 डिग्री व्यू ऑफ द ऑप्शनल, राइट। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कैसे आते हैं, उनका ब्रेकअप क्या होता है, कैसा पेपर दिखने में लगता है आपको, हाउ इज द पेपर, एंड लाइक दिस इज वन थिंग जो मैंने आपको यहाँ पे बताया। अपार्ट फ्रॉम दैट we will come to the answer writing. Answer writing pe we will have a dedicated session, because answer writing is not just answer writing. Answer writing is basically the climax of the preparation. So only with the help of good answer writing we can score high marks. So on the answer writing I will have a dedicated session. The next session will be on the answer writing only, right? In the answer writing, we will discuss every bit and piece of the answer writing, how to think, how to gather the content, how to structure timeline, how to build the answer, and we will see the previous year question, and we will see how to answer the questions. You know, at this stage, you might think, sir, are we ready for the answer writing? So basically, it is a skill. Answer writing is a skill. For example, swimming is a skill. You can learn this skill anytime, and you will be able to study better if you have this skill. Agar aapke paas mein answer writing skill hai to aap better study kar payenge. You will be able to capture the right ideas, right? Aapki study jo rahegi subject wise, that will be better. Okay, तो आंसर राइटिंग पे हमारा एक सेपरेट सेशन होगा, जहां पर हम सिस्टमैटिक वे में समझेंगे आंसर राइटिंग हमें कैसे कैसे करना है, ठीक है। आज का जो सेशन है, ये सेशन इट्स अ काइंड ऑफ ओपन एंडेड सेशन, राइट, जहां पर हम ऑप्शनल के बारे में 360 डिग्री व्यू लेंगे, राइट। दिस सेशन यू माइट फील, सर इस सेशन की क्या जरूरत है, बट आई से दिस इज अ हाईली इंपॉर्टेंट सेशन, बिकॉज इट गिव्स यू द कंसोलिडेटेड व्यू of the entire optional, because our purpose is not to master any subject. Our purpose is not to become the expert of commerce of subject. Our purpose is to score the marks so that we can get a rank. So our purpose is sirf rank leke aana. To yahan par jo purpose hamara hai aaj ke session ka, ki sari cheeze jo bhi hamari commerce ke bare mein hai, hum wahan se rank kaise produce kare, right? Hum wahan se rank kaise produce kare, ye hamara objective hai, right? So स्टार्टिंग विद सिलेबस, तो सिलेबस हाउ मेनी सब्जेक्ट वी हैव, कितने सब्जेक्ट हैं, 10 सब्जेक्ट्स हैं, डिवाइडेड इंटू पेपर 1 एंड पेपर 2, राइट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल सिलेबस का इंपॉर्टेंस क्या है, हम सर सिलेबस क्यों जानना चाहें, व्हाई शुड वी हैव द सिलेबस, बिकॉज यस, सो यू हैव टू नो व्हाट टू स्टडी, एंड वेरी इंपॉर्टेंट व्हाट नॉट टू स्टडी, क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, दोनों चीजें आपको पता चलेंगी आपके सिलेबस से, बिकॉज वी मिस्टेकली अंडरस्टैंड दैट सिलेबस ऑफ द ऑप्शनल इज इक्वल टू ग्रेजुएशन और मे बी सी ए इंटर। तो हमें लगता है कि ग्रेजुएशन वाला सिलेबस पूरा होगा, अकाउंटिंग का मतलब है कि सब पूरा अकाउंटिंग होगा, हमें लगता है फाइनेंशियल मैनेजमेंट मीन्स एवरी चैप्टर ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट, राइट, बट ऐसा नहीं है। तो आपको सिलेबस में आपके लिए क्या करना है, राइट। देखिए, व्हेन एवर आई विल डिस्कस एनीथिंग आई विल टेल यू द एक्शनेबल पॉइंट, कि आपके लिए एक्शनेबल पॉइंट क्या होगा इसमें। आई विल गिव यू सम होमवर्क ऑल्सो, आज की क्लास में आपको होमवर्क दूंगा जो आपके लिए एक स्ट्रक्चर का काम करेगा, जो आपके लिए फाउंडेशन का काम करेगा, ठीक है। सो इन दिस सिलेबस फॉर यू द एक्शनेबल पॉइंट इज यू हैव टू टेक ए प्रिंट आउट of the syllabus.
आप लोगों में ने कितने लोगों ने सिलेबस अच्छे से पढ़ा है? मतलब एक बार तो ऐसा होता है कि हम जब हम ऑप्शनल चूज कर रहे होते हैं उस टाइम पे हम लोग चलो देख लेते हैं क्या क्या है इसमें, बट उसके बाद आपने कॉन्शियसली पढ़ा है इसको, लाइक यू हैव गोन थ्रू इट कॉन्शियसली कीपिंग इन माइंड दैट आई हैव टू डिसाइड व्हाट टू स्टडी व्हाट नॉट टू स्टडी. हैव यू सीन द सिलेबस फ्रॉम दैट पर्सपेक्टिव एनीवन? ओके फाइन नो प्रॉब्लम. आई विल गिव यू द सिलेबस इन ए पेज, यू हैव टू टेक ए प्रिंट आउट. तो ये पेज मैं आपको शेयर करूंगा. देर आर टू पेजेस बेसिकली. दिस इज द सिलेबस ऑफ पेपर वन. ये पेपर वन का सिलेबस है एंड दिस हैज बीन सिस्टमेटिकली ऑर्गेनाइज्ड. ओके और इसका जो क्रेडिट जाता है, दिस क्रेडिट गोज टू मिस्टर सुजावल जग्गा. ही गोट हाइएस्ट मार्क्स लास्ट ईयर, 285 मार्क्स इन द सी एस सी 2023, राइट? सो ही इज ऑलरेडी सिलेक्टेड पर्सन एंड आई दिस पीडीएफ बेसिकली ही प्रिपेयर्ड फॉर हिमसेल्फ, right? So I do not want to take the credit for myself. He himself prepared and I really liked it. And I told him ki bhai main isko ab aage se class mein dena shuru karunga and I will give the credit to you. Okay? So this syllabus he has organized in a very systematic manner. Right? Aur aapko is syllabus ka karna kya hai? You will take a printout, number one. Right? Number two, you will start reading this on a day-to-day basis because this syllabus will act as a filter in your mind. Okay, each and every word of this syllabus is very very crucial because they exactly ask the question from the syllabus, they exactly frame the question from the syllabus line. Wo ek line ko uthayenge aur as it is aapka question ban ke aa jayega, right? So, for example, before I, you know, understand, before we go into this PDF in detail, पहले हम देख लेते हैं कि paper one में क्या-क्या हमारा है, right? तो actionable point में आपका printout लेना है आपको, and daily memorize. Literally, sir, syllabus कौन memorize करता है? वो memorize करता है जिसको top blank लेके आनी है. हमें लगता है कि टॉपिक मेमोराइज करने होते हैं, कॉन्सेप्ट मेमोराइज करना होता है, बट मैं कहता हूं कि सिलेबस पहले मेमोराइज कीजिए. आपको पता होना चाहिए कि मेरे सिलेबस में क्या है और क्या नहीं है, बिकॉज द मोर क्लियर यू आर अबाउट योर गोल द मोर एक्शन ओरिएंटेड यू आर, राइट? सपोज देखिए, जो गोल होता है वो दो तरह का होता है, एक होता है वेग, एक होता है स्पेसिफिक. When we discuss the organization theory, in the organizational theory, there is a chapter organization goals. So any goal should be specific. For example, if I ask you, ki, why do you want to join the classes? You say, sir, I want to become IAS. Right? But is that sufficient? Aapko IAS banna hai, aap class join kar rahe ho. Rather, if you tell me, sir, I have the exam in 2025, I want to score very high marks in commerce, that's why I want to join the classes. This is more actionable. This compels me to take action that I have to give you the right sources for the marks. Aapko marks lane ke liye mere paas kuch right sources hain, wo main aapko dunga, theek hai? So, similarly, if you just have a thought that I am the student of commerce optional, but you don't have the syllabus at your tips. Any book comes in front of you, even my material comes in front of you, because my material will also not be having exactly everything which is based on the syllabus. There may be few things which may be, you know, in the peripheral zone, jo exactly syllabus ka part nahi hai, lekin just for understanding, we have given that thing, right? So when you are reading something, how much emphasis to place on a particular topic. अब ये टॉपिक दो तरह के होंगे, एक होगा जो कोर टॉपिक होगा जहां से क्वेश्चन एज इट इज आएगा और आपको एज इट इज उसको रीड करना है, रिवाइज करना है, रिप्रोड्यूस करना है और रीराइट करना है. तो ऐसे टॉपिक कौन से होंगे, ऐसे टॉपिक कौन से होंगे, ये हमें कहां से पता चलेगा? सिलेबस से, राइट? सो
मेमोराइज करना जरूरी है, राइट? मेमोराइज करना जरूरी है. एंड अगेन आई नो कि यू मे नॉट बी एबल टू मेमोराइज एवरी सिंगल पॉइंट. इट इज नॉट ह्यूमनली पॉसिबल टू मेमोराइज एवरीथिंग इन अ शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम. बट इन द प्रोसेस ऑफ मेमोराइजेशन, मेमोराइज करते करते वन स्टेज विल कम वेयर यू विल स्टार्ट आइडेंटिफाइंग कि ये पढ़ना है या नहीं पढ़ना. आई हैव टू स्टडी दिस और आई डोंट हैव टू स्टडी दिस. दैट पॉइंट विल कम ऑटोमेटिकली ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम. ठीक है, तो ये प्रिंट आउट आप लगाएंगे जहां पर भी आपके लिए मोस्ट विजिबल हो. यू विल कीप इन फ्रंट ऑफ यू. ओके, इट विल बी एक्टिंग लाइक ए गूगल मैप. इट विल बी एक्टिंग लाइक ए गूगल मैप कि जाना हमें कैसे है, कहां जाना है. जब हम यहां पे कोई चीज पढ़ रहेंगे, कोई भी सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे, तो यू विल नॉट हैव ए सेकेंड थॉट कि ये सिलेबस का पार्ट है या अंडरस्टैंडिंग के लिए हम इसको डिस्कस कर रहे हैं. बिकॉज सी आई कैन नॉट जस्ट बी वेरी वेरी प्रिसाइज टू द एक्सटेंट दैट यू नो आई विल डिस्कस ओनली समथिंग दैट इज रिटन इन द सिलेबस. जो सिलेबस में वर्ड लिखा हुआ है सिर्फ वही मैं पढ़ाऊंगा, उसके अलावा मैं कुछ आपको यहां से वहां कुछ टच नहीं करने वाला हूं. दैट इज नॉट हाउ द क्लासेस कैन हैपन. बिकॉज फॉर द पर्पज ऑफ अंडरस्टैंडिंग, फॉर द पर्पज ऑफ कॉम्प्रिहेंसिव व्यू, फॉर द पर्पज ऑफ क्यूरोसिटी, वी विल बी डिस्कसिंग सम मोर थिंग्स, पेरिफेरल थिंग्स, जो आपको आपके कोर टॉपिक में हेल्प करेंगी. बट उनका रोल कितना है वो आपको पता चलेगा सिलेबस से. ठीक है, तो आपको मेमोराइज करना है. नाउ कमिंग टू द सब्जेक्ट वाइज डिवीजन, तो पेपर वन की हम बात करते हैं. अच्छा, पहले हम स्ट्रक्चर की बात करते हैं. स्ट्रक्चर जो पेपर का होता है, और इसी के अंदर हम सिलेबस भी एडजस्ट कर लेंगे, राइट? तो एक बात तो यह है कि कितने सब्जेक्ट हैं पेपर वन में. पेपर वन में आपके टोटल कितने सब्जेक्ट हैं, एनी आइडिया? 6 यूनिट्स हैं, राइट? सो हियर सेक्शन ए एंड सेक्शन बी. अच्छा, कितने लोगों ने पेपर देखा है, एक्चुअली यूपीएससी का पेपर देखा है ऑप्शनल का? ठीक है, हाउ मेनी क्वेश्चंस टोटल, आई मीन कितने मार्क्स का पेपर होता है? वन पेपर 250 का होता है. 250 आपको अटेम्प्ट करना है. 250 अटेम्प्ट करने के लिए आपके पास कितने मार्क्स का पेपर होता है? आउट ऑफ हाउ मेनी मार्क्स यू हैव टू अटेम्प्ट 250 मार्क्स? आउट ऑफ 400 मार्क्स. टोटल पेपर इज वर्थ 400 मार्क्स. आउट ऑफ 400 मार्क्स वी हैव टू अटेम्प्ट 250 मार्क्स, राइट? दैट इज द पेपर स्ट्रक्चर. ओके, तो ये जो पेपर स्ट्रक्चर है, पेपर स्ट्रक्चर में सेक्शन ए इट इज वर्थ 200 मार्क्स एंड सेक्शन बी इट इज वर्थ 200 मार्क्स. तो दोनों आपके 200 मार्क्स ईच हैं. नाउ इन सेक्शन I will start back from the section B. Section B से start करूंगा मैं. Section B में how many subjects we have? Any idea? Two subject. हाँ, यहां पर हमारे दो subject हैं. Financial markets and institutions. This we call as FM and this we call as FMI. Right? 200 marks ke questions aayenge total, right? And this will be breakup will be around 140, you know, मिनिमम 120 का एंड अप टू 160 मार्क्स का. सिमिलरली हियर मिनिमम 40 मार्क्स का, मैक्सिमम 80 मार्क्स का. ओके, दिस विल बी ब्रेकअप. आपको विजिबल है? आपको विजिबल? ठीक है. दिस इज अ सब्जेक्ट वाइज ब्रेकअप एंड देर आर टोटल 4 क्वेश्चंस. क्वेश्चन नंबर 5
क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन नंबर 7 एंड क्वेश्चन नंबर 8। राइट, टोटल 4 क्वेश्चन आएंगे सेक्शन बी में। क्वेश्चन नंबर 5 इज कंपल्सरी, वन हैज टू अटेम्प्ट इज मैंडेटरीली, ये आपको करना ही करना है। राइट, एंड देर आर बेसिकली 5 सब क्वेश्चन, ए बी सी डी ई, दैट मीन्स 10 marks इंटू 5 क्वेश्चन। तो दिस इज अ ब्रेकअप। और सर इसमें FM आता है कि FMI आता है? हियर वी हैव FM ऑफ 30 marks, FMI ऑफ 20 marks, कंपल्सरी। देन कम्स क्वेश्चन नंबर 6, 7, 8। 6, 7, 8 में ए बी सी आता है, ए बी सी, राइट, ए बी सी, द वेटेज कैन बी 20, 15 और 10, इट कैन बी अ कॉम्बिनेशन, इट कैन बी अ कॉम्बिनेशन लाइक इट कैन बी 20 प्लस 20 प्लस 10, इट कैन बी 20 प्लस 15 प्लस 15, इट कैन बी like this, these combinations are possible. यानी जो questions आएंगे वो 20 marks का question आएगा, 15 marks आएगा, 10 marks आएगा, right? In the financial management theory will also come, numeric will also come. Weightage कितना होता है financial management में, the theory portion and numerical portion, almost we can say 50-50, right? 50% थ्योरी, 50% न्यूमेरिकल। और जो ये कंपल्सरी होता है, दिस इज थ्योरी ओनली, कंपल्सरी में वो न्यूमेरिकल नहीं पूछते हैं, कंपल्सरी इज नेवर न्यूमेरिकल। Right now, coming to section A. Section A, we have 4 subjects: financial accounting, cost accounting, taxation, and auditing. Weightage kitna hai? 50 to 70, 40 to 60, 20 to 40. Online students, can you please join with the video? Here also we have four questions: question number 1, question number 2, question number 3, and question number 4. Question number 1 again compulsory hai. Again it has A, B, C, D, E. 5 questions of 10 marks each.
एंड हाउ मेनी सब्जेक्ट्स वी हैव, हमारे पास यहाँ पे 4 सब्जेक्ट हैं, तो ऑल द 4 सब्जेक्ट आर इन द कंपल्सरी, दैट इज मिनिमम 10 मार्क्स फ्रॉम ईच सब्जेक्ट. तो 1 क्वेश्चन फ्रॉम अकाउंटिंग, 1 फॉर टैक्सेशन, 1 फ्रॉम कॉस्ट अकाउंटिंग, 1 फ्रॉम ऑडिटिंग. तो मिनिमम 1 क्वेश्चन फ्रॉम ईच सब्जेक्ट एंड सम सब्जेक्ट विल हैव 2 क्वेश्चंस आल्सो. मोस्टली जो क्वेश्चंस 2 क्वेश्चंस आते हैं वो फाइनेंशियल अकाउंटिंग से या थ्योरी या कॉस्टिंग अकाउंटिंग से आते हैं, एंड इट इज थ्योरी ओनली. दिस इज ऑल्सो एक्सक्लूसिवली थ्योरी, ओनली थ्योरी पार्ट पोर्शन है आपका ये. हाँ, आपको कौन से इधर ये वाला एरिया नहीं दिख रहा? कैन यू प्लीज शिफ्ट दिस साइड? आपको दिख रहा है? ओके, ये वाला पोर्शन नहीं दिख रहा होगा ना, 7 तक. इसके नीचे भी 8ABC लिखा है मैंने, 8ABC. Now question number 2 again ABC, and 3 also ABC, 4 also ABC. Here also they are mixing up the question from various subject. Mix up karte hain. For example, question number 2A, it can be from financial accounting. 2B can be from cost accounting. 2C can be from taxation. Right? Similarly, 3A, 3B, 3C. इनका भी एक पैटर्न होता है, मे बी कॉस्ट अकाउंटिंग, टैक्सेशन और ऑडिटिंग, और मे बी फाइनेंशियल अकाउंटिंग, ऑडिटिंग एंड टैक्सेशन. दे कैन हैव एनी कॉम्बिनेशन, कोई भी कॉम्बिनेशन हो सकता है, बट रेशियो इज सिमिलर टू दिस, राइट? ऑडिटिंग इज कंप्लीटली थ्योरी, बाकी टैक्सेशन, फाइनेंशियल अकाउंटिंग, कॉस्ट अकाउंटिंग और दैट थ्योरी एंड न्यूमेरिकल बोथ. इन टैक्सेशन people make a choice. Some people, some students, they focus on numerical, but other students, they don't focus on numerical. Most of the people who are scoring good marks, they don't focus on numerical of taxation. Taxation ka numerical focus nahi karte. Taxation numerical is considered to be bit tricky and not much rewarding, right? Phir bhi hum log to karenge ghar, hum ye nahi keh rahe ki hum nahi karenge, aap log bhi karenge. But I am talking about the final strategy जो हम question selection में use करते हैं, right? तो taxation में even though we have numerical theory both, but theory is more beneficial. Theory ज़्यादा beneficial होती है, ठीक है? So this is the paper structure. Now total paper 1 is 250 marks maximum. That means we have to attempt 5 questions of 50 marks each. Itna attempt karna hai. Aur yahan par humare kitne questions ho gaye? Section A, we have 4 questions, 1, 2, 3, 4, 50 marks each. Every question 50 marks each total. Similarly, section B, क्वेश्चन 5, 6, 7, 8, 50 मार्क्स ईच टोटल. तो टोटल हमारे पास कितने क्वेश्चन हुए? 8 क्वेश्चन सेक्शन ए एंड सेक्शन बी कंबाइंडली. नाउ आउट ऑफ दिस 8 क्वेश्चन वी हैव टू अटेम्प्ट 5 क्वेश्चंस, एंड डू यू नो हाउ टू चूज? व्हाट इज द रेस्ट्रिक्शन? क्या रेस्ट्रिक्शन होती है? Right. So basically, I will share the 2023 paper with you on the Telegram. आप उसको देखिएगा, उसके instructions पढ़िएगा, उसको analyze कीजिएगा, ठीक है? तो वहाँ पर instruction आपको दिखेंगे. The instruction will be saying like this: In section A, you have to attempt question 1 compulsory. In section B, you have to attempt question 5 compulsory. That means
out of 5 questions we have to attempt, already question 1 and question 5 are selected. अभी हमारे पास कितने pending बचे? 6 questions. Out of 6 we have to choose 3 questions. Now can we choose those 3 questions from section A 2, 3, 4? That is not allowed. We have to choose minimum 1 question from each section. Apart from compulsory. Compulsory के अलावा. तो हमारे पास में 3 question में answer choose करने हैं. तो 3 में से suppose we choose question 2 here or 3 here. Then we cannot choose question 4 here. We have to choose 1 question minimum from section B. Out of 6, 7 and 8. Understood? Similarly, it can also be other way round. Alternatively, it can be a scenario where I will choose, say, question number 6 and 7. Yahan pe do question choose kar liye maine. Then I have to compulsorily choose 1 question from 2, 3, 4. Right? So this is how I have to make a choice of 5 questions. And this is how I have to score 250 marks maximum. So what's the general kind of attempt? Like which is the better choice, right? Yeah, yes. Very good. Very good question. Ki sir, theek hai, section A or section B mein se hame choose karne hai, maybe minimum 1 question, maximum 2 question. But which section is preferable? So dekhiye, yahan par 4 subject hai aapke. Aur yahan par kitne hai? 2. This second subject is comparatively simpler, right? Only one subject is there which you have to do better. Agar aap iski mastery kar lo, and this chapter, this subject is very manageable also, very predictable also. So agar aap ye mastery kar lo, then it can be your strength. That means only with the help of FM and financial markets, you can attempt 3 questions, that is 150 marks. 99% people, they go for this trend. 150 marks question they attempt from section B. So section B aapka strong hona chahiye. Yani ki financial management agar aapne kar liya to maan ke chaliye ki aapka 50% syllabus ho gaya. This is the role of financial management. Financial management only 7-8 chapter, out of which theory, mostly theory bhi hoti hai, and numerical 5-6 chapter only. Capital budgeting, working capital, cost of capital, dividend, and then working capital, this cash flow, hai na, ratio analysis. These are your chapters. Okay? Now we will see in the syllabus. We haven't gone in the syllabus. So financial management is very, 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 very important. And financial management, you can do it well. You can do it well. यहाँ पर बहुत ज़्यादा सब्जेक्टिविटी भी नहीं होती है और क्वेश्चन भी लेंदी नहीं होते हैं कंपेयर टू फॉर एग्जांपल कॉस्ट अकाउंटिंग समटाइम यू विल सी प्रोसेस कॉस्टिंग क्वेश्चन दैट क्वेश्चन इज वेरी लेंदी छोड़ने के लिए होता है वो पेपर फाइनेंशियल अकाउंटिंग में अमलगमेशन और फाइनल अकाउंट क्वेश्चन लिटरली इन माई ओन प्रिपरेशन आई हैव डन 2 टाइम्स मिस्टेक दो बार मैंने ब्लंडर किया है आउट ऑफ 5 अटेम्प्ट दो बार मैंने ब्लंडर किया है कि मैंने फाइनल अकाउंट क्वेश्चन उठा लिया क्योंकि बीइंग ए सीए वो ईगो पे ले लेते हैं हम लोग कि हम लोग प्रिपेयर नहीं करेंगे तो कौन प्रिपेयर करेगा और मैच नहीं करता फिर वो कई बार तो क्वेश्चन ही गलत फ्रेम कर देते हैं वो दे विल फ्रेम द रॉन्ग क्वेश्चन कि वो आज तक बैलेंस शीट नहीं मिली आई हैव कपल ऑफ क्वेश्चन जिसका आज तक हम बैलेंस शीट नहीं मिला पाए हाँ जी इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन है Because you can match the balance sheet only if the trial balance is matching, na? But trial balance उन्होंने दिया हुआ है, trial balance उन्होंने incorrect दिया हुआ है, incomplete trial balance है, हाँ? Suspense account create करना पड़ेगा। तो इसलिए financial accounting थोड़ा risky होता है, if there are two topic like amalgamation and final accounts. Financial accounting में share accounting is good, but share accounting में sometimes the question is lengthier. देखिए मैं आपको डिस्क्रेज नहीं कर रहा हूं आई एम टेलिंग यू द रियलिटी स्ट्रेटजी
इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड स्ट्रेटजी बेसिकली मीन्स स्ट्रेटजी जो वर्ड आया ये आपका डिफेंस से आया है. मिलिट्री जो ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वार्ड्स जो करते हैं वो स्ट्रेटजी यूज करते हैं. सो दिस वर्ड स्ट्रेटजी स्टार्टेड फ्रॉम द डिफेंस देन इट वेंट टू बिजनेस क्योंकि डिफेंस के बाद में जो सबसे इंपॉर्टेंट वार होती है वो बिजनेस वार्स होती हैं राइट. तो ये स्ट्रेटजी क्या होती है, व्हाट इज द स्ट्रेटजी. स्ट्रेटजी इज दैट वी शुड नो आर एनिमी कि हमारा एनिमी का स्ट्रेंथ क्या है और हमारी एनिमी का वीकनेस क्या है. सो इफ आर एनिमी इज स्ट्रांग समवेयर वी शुड नॉट हिट एट दैट प्लेस. वी शुड नॉट अननेसेसरली वेस्ट आर टाइम एंड मनी इन हिटिंग द स्ट्रांग एरिया ऑफ द एनिमी बिकॉज दे विल नॉट बी एबल टू yield that area, उस area को नहीं छोड़ने वाले हैं. Rather, we should attack on the weak point, जो उनका weak point है वहां से उनको पकड़ना शुरू करो. तो यहां पर भी क्या है, ये जो हमारा financial accounting है ना, amalgamation financial, ये नहीं करना है हमें. मतलब देखिए हम अपने कोर्स में सब कुछ कराएंगे. अगेन आई एम नॉट टेलिंग यू दैट वी हैव टू लीव सम चैप्टर और समथिंग, हम सारी चीजें कराएंगे. बट माई पॉइंट इज की फ्रॉम द स्टार्टिंग डे ओनली If you are aware, आपको पहले से पता है कि financial accounting में ज्यादा attempt नहीं करना है, तो you will be more sincere in the financial management. आपको यह पता रहेगा कि यहां पर जान लगा दो, यहां पर जान लगाना वर्दी है. Because anyways, financial accounting में ज्यादा भरोसा नहीं है. Cost accounting में अगर question आ गया process costing का तो भरोसा नहीं है. Numerical के भरोसे न रहोगे तो भी you can get 150 marks. क्वेश्चन गलत देते हैं या लेंथी दे सकते हैं राइट. तो बेसिकली दिस इज अ व्यू. आई होप यू गोट द पॉइंट. तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज द टॉप मोस्ट प्रायोरिटी. ये आपका टॉप मोस्ट प्रायोरिटी है पेपर वन में. पेपर वन में टॉप मोस्ट प्रायोरिटी फाइनेंशियल मैनेजमेंट है. ओके एंड उसके बाद आफ्टर दैट यू नो फाइनेंशियल अकाउंटिंग कॉस्ट अकाउंटिंग ये सब हमारा रहेगा ही पेपर वन में. अब हम सिलेबस देखेंगे. If you want to copy, you can copy. आपने अगर copy नहीं किया तो हो गया. चलिए ऐसा करेंगे इसका हम we will share the screenshot on this Telegram. ये मैं file Telegram पे share करूँगा आपको, ठीक है? क्योंकि fundamental चीज़ है. अब हम syllabus देखते हैं. Financial management के बारे में मैंने बात की. The financial management is most important one. तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट दिस दीज आर द सिलेबस पॉइंटर्स. वन इज फाइनेंस फंक्शन द नेचर द स्कोप द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट रिस्क एंड रिटर्न रिलेशनशिप. सी आई एम नॉट टीचिंग यू द सिलेबस हियर बिकॉज ये सिलेबस हम तब वापस से पढ़ेंगे जब हम एफएम स्टार्ट करेंगे. बट राइट नाउ आई एम जस्ट टेलिंग यू हाउ दिस सिलेबस इज गोइंग टू हेल्प यू. Every single word, for example, discuss the nature of finance function, they will ask the question. Discuss the scope of finance function, they will ask the question. Discuss the objectives of financial management, they will ask the question. Or discuss the risk and return relationship in the finance function, they will ask this question. So that point is, we should have a control over every of these word. Ye jo word hai na, on every word we should have 150 words. Because 10 marker वो पूछेंगे थ्योरी में. 150 words का मतलब है कि कोर एरिया द कोर नंबर ऑफ वर्ड शुड बी 70 to 80. 70 to 80 यूनिक वर्ड्स होने चाहिए. दैट मीन्स वी शुड हैव 7 to 8 यूनिक पॉइंट्स. जो टेक्निकल जार्गन है इस पार्टिकुलर टॉपिक का दैट शुड बी ऑन आर टिप्स. दैट इज आर अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव राइट. देखिए वी शुड डू रिवर्स इंजीनियरिंग. हमें स्कोर करना है हाई तो हम उसके लिए रिवर्स इंजीनियरिंग कर रहे हैं. इफ यू हैव टू स्कोर हाई वी शुड हैव द कीवर्ड्स इन आर ग्रिप. जो कीवर्ड्स हैं वो हमारे हाथ में होने चाहिए देन ओनली वी कैन स्कोर हाई मार्क्स. टूल्स ऑफ फाइनेंशियल एनालिसिस ये सेकेंड आपका एरिया हो गया. कैपिटल बजटिंग हो गया, कॉस्ट ऑफ कैपिटल हो गया, फाइनेंसिंग डिसीजन हो गया. देन वी हैव डिविडेंड डिसीजन, वर्किंग कैपिटल एंड कॉर्पोरेट स्ट्रक्चरिंग राइट. तो जैसे आई वॉज टेलिंग यू यहाँ पे दिस इज थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल. यहाँ पे न्यूमेरिकल भी है, थ्योरी सब जगह है ये देखो है ना. ये भी न्यूमेरिकल है, ये भी न्यूमेरिकल भी है, न्यूमेरिकल भी है. सो 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6 आपके टोटल एरियाज हैं
एंड ये आपका कंप्लीटली थ्योरी है, राइट, और जो फर्स्ट आपका वो भी थ्योरी है. तो टोटल 8 चैप्टर्स हैं, 8 में से आपका 2 ओनली थ्योरी है एंड 6 आर न्यूमेरिकल प्लस थ्योरी बोथ. ठीक है, सो बेसिकली आउट ऑफ दिस 6 चैप्टर ओनली यू विल गेट मैक्सिमम क्वेश्चन. इसी में से आपको कम से कम मिनिमम 120 मार्क्स आपको अटेम्प्ट करना चाहिए, 120 मार्क्स आउट ऑफ दिस 6 चैप्टर्स. दैट मीन्स एवरी चैप्टर इज अप्रोक्सीमेटली 20 मार्क्स वर्थ, और ये बहुत बड़ी बात है. दैट मीन्स वी आर एबल टू प्रिडिक्ट द पेपर, क्वेश्चंस आर रिपीटेड एंड नॉट ओनली न्यूमेरिकल बट थ्योरी एज वेल. थ्योरी वी शुड हैव द इक्वल फोकस, थ्योरी इक्वल फोकस रखना पड़ेगा हमें, और थ्योरी के लिए बेस्ट सोर्स है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के सॉल्यूशन. हमें स्मार्ट प्ले करना पड़ेगा, वी कैन नॉट बी इन ए वे, वी कैन नॉट स्टडी इन ए वे कि सब कुछ पढ़ लेते हैं, पूरा कर लेते हैं, नहीं पॉसिबल है वो, नहीं करना है वो, राइट. आज के समय में हमारे पास टाइम इनसफिशिएंट होता है और कंपटीशन ज़्यादा होता है. सो पीपल आर डूइंग रिवर्स इंजीनियरिंग और हमें भी वही करना है. ठीक है, सो फॉर दिस रिवर्स इंजीनियरिंग व्हाट वी विल एग्जैक्टली डू, हम लोग क्या करेंगे रिवर्स इंजीनियरिंग के लिए. नाउ दैट वी हैव अंडरस्टूड दैट देर आर फ्यू सब्जेक्ट विच आर मोर इम्पोर्टेंट, फर्स्ट वी विल हैव दिस सब्जेक्ट इन अ ग्रिप. इनसाइड दिस चैप्टर ऑल्सो, इनसाइड दिस सब्जेक्ट ऑल्सो वी विल गो टू द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन. हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से देखेंगे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को हम कैसे यूज कर सकते हैं. तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यूज करने के लिए देर आर टू पर्सपेक्टिव्स. फर्स्ट इज टू एनालाइज द पैटर्न. दैट मीन्स आइडेंटिफाइंग द टॉपिक्स, रिपीटेड थीम्स. और सेकेंड आपका होता है कंटेंट बिल्डिंग. इट हेल्प्स यू कंटेंट बिल्डिंग, कि प्रीवियस ईयर आंसर से ही आपका कंटेंट बिल्ड हो गया. तो पैटर्न एनालिसिस में वी विल सी द रिपीटेड थीम्स, राइट. एवरी सब्जेक्ट हैज सम रिपीटेड थीम्स. फॉर एग्जांपल इनकम टैक्स, इनकम टैक्स थ्योरी, इनकम टैक्स थ्योरी में द रिपीटेड थीम्स इंक्लूड रेजिडेंशियल स्टेटस, they ask the question on clubbing or set of carry forward, deductions. ये चार areas हैं and you will find every year there are minimum one question and average two questions from these four topic only. Right? So these topics should be on our tip. Right? When I'm saying these should be on our tip, do not mean ki from day one you will be able to remember. From day one it is not possible. Day one se possible nahi hai. It will take some time. But our ultimate objective is that we should be having these topics in grip. और व्हाट इज द ब्यूटी ऑफ टेक्निकल सब्जेक्ट जो हमारा कॉमर्स है, यहाँ पे ब्यूटी क्या है इसकी, ब्यूटी ये है कि कंटेंट हमारा चेंज नहीं होना है. जो हमने आज पढ़ा उसी को हमें बार बार पढ़ना है, रिवाइज करना है, उसी को हमें रिटेन भी करना है. देर इज नो चेंज गोइंग टू हैपन इन दिस सब्जेक्ट एक्सेप्ट कपल ऑफ चेंजेस विच हैपन इन अमेंडमेंट. एक आध लिमिट चेंज हो गया, एक आध प्रोविजन ऐड हो गया, बट लार्जली द कंटेंट विल रिमेन सेम. लाइक रेजिडेंशियल स्टेटस कंडीशंस जो सेम रहेंगी, क्लबिंग की प्रोविजन सेम रहेगा, सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड सेम रहेगा, रिडक्शन सेम रहेगा, और यहीं से आपका क्वेश्चन आएगा. तो ये लो हैंगिंग फ्रूट्स हैं, दीज आर द लो हैंगिंग फ्रूट्स. एंड द बिगेस्ट मिस्टेक वी डू इज द वी फॉलो द एकेडमिक अप्रोच फॉर द कॉम्पिटिटिव एग्जाम. कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए हम एकेडमिक अप्रोच फॉलो करते हैं, हमें लगता है सब कुछ पढ़ लेते हैं. सब कुछ पढ़ने का कोई फायदा नहीं है, बिकॉज दिस इज द पैटर्न ऑफ लास्ट 45 years.
45 years ka pattern hai. 1979 onwards we have the questions in our with us. और 1979 से लेकर के आज तक द सेम पैटर्न दे आर रिपीटिंग एवरी टाइम. सो ये जो क्वेश्चन सेटर्स होते हैं, जो एग्जामिनर्स होते हैं, दे आर द गवर्नमेंट सर्वेंट. और गवर्नमेंट सर्वेंट्स दे कैन नॉट चेंज द पैटर्न ड्रेस्टिकली बिकॉज देन क्वेश्चन वर्क विल अराइज ऑन देम. अब नाउ व्हाट हैपेंड इन एनी नीट, नीट में क्या हुआ था, दे डिड समथिंग फ्रॉम दियर साइड, ग्रेस मार्क्स एड कर दिए. अब देखिए कितने क्वेश्चन उनके ऊपर हो गए, मे बी मैनी ऑफ देम मे बी सस्पेंडेड. हमें क्या पता इंटरनली क्या चल रहा होगा वहां पे. लास्ट ईयर प्रीलिम्स 23 वाज वेरी डिफिकल्ट, दिस ईयर दिस इज अगेन बैक टू द सेम पैटर्न एज इट वाज टिल 2022 बिकॉज लास्ट ईयर देयर वाज लॉट ऑफ क्रिटिसिज्म ऑफ प्रीलिम्स 23. सिमिलरली कॉमर्स ऑप्शनल आल्सो इट गॉट टफ टू टाइम्स, 2012 एंड 2013 में टफ हुआ था ये. व्हेन आई यूज्ड टू प्रिपेयर I appeared in this mains of 2012 and 2013. तो उस time पे tough इसलिए हुआ था because at the time there was a syllabus change from two optional to one optional. तो at the time all the optional paper were difficult. Every optional paper was difficult. Be it public administration, political science, sociology, commerce. Every optional was difficult because to justify the removal of optional, UPSC was giving tough questions. कि लोग खुद ही बोले कि यार ऑप्शन हटाई दो यार, ये क्या करना है इसका. ये गवर्नमेंट यूजेस दिस स्ट्रेटजी, गवर्नमेंट ये स्ट्रेटजी यूज करती है कि आप ही से बोलवा देगी कि भैया इसको खत्म ही कर दो यार, पर परेशान कर दिया ऑप्शनल ने हमें. हम कॉमर्स के होके भी कॉमर्स के क्वेश्चन नहीं कर पाते तो क्या करेंगे कॉमर्स लेके. दिस वॉज द स्टेटस ऑफ 2012 एंड 2013. बट आफ्टर दैट अगेन क्वेश्चन आर ईजी. We will see 2023 also direct question scoring. अब score कैसे करें? Score करने के लिए as I told you we should pick up the low hanging fruits. In these areas we should target 70% marks. Sir ये देते हैं क्या इतने number? बिल्कुल देते हैं. In paper 1, we have the score of 155 highest this year. Jayant Garg, 155 ka score hai. 155 means more than 60% overall. Agar more than 160 overall hai, more than 60% overall paper ka hai, that means in some questions he must have got 70%. In some questions he might have got 50%. Then only average will be 60%. तो ये जो आपके जो रिपीटेड थीम्स है ना, ये पे यहां पर आपको 70% मार्क्स लेके आने हैं. द टारगेट शुड नॉट बी कि इसको बस पढ़ ले समझ ले आगे बढ़ जाए. नहीं, टारगेट होना चाहिए कि इट शुड बी अ नॉट टिप. एवरी सिंगल प्रोविजन, एवरी सिंगल थिंग विल बी ऑन आर टिप्स. आई एम नॉट ओनली टेलिंग अबाउट इनकम टैक्स. दिस इज जस्ट एन एग्जाम्पल. आई एम टेलिंग इट फॉर एवरी सब्जेक्ट, बीट फाइनेंशियल मैनेजमेंट, बीट पेपर टू ऑल्सो, HRM, IR, OT, OB. तो सब कुछ आपको टिप पे होना चाहिए आपके. दैट लेवल ऑफ कमिटमेंट इज रिक्वायर्ड और देर इज नो सरप्राइज. एवरी ईयर पेपर इज जस्ट रिपीटेशन ऑफ द अर्लियर ईयर. जब पेपर आता है, अभी क्या हुआ, जैसे प्रीलिम्स 24 का एग्जाम था कल आपका, ऑन सैटरडे एटलीस्ट 10 स्टूडेंट्स दे हैड ए कॉल विद मी और दो पीपल हुआ गोइंग टू अपियर इन प्रीलिम्स 24 एंड दे वर ऑलमोस्ट गोइंग टू ड्रॉप द एग्जाम. Because that level of feeling will come कि तैयार नहीं है मेरा, I am not prepared. That feeling will come always. It will happen with you also. और काफी लोग छोड़ भी देते हैं. 20% people will give up the exam also. Like who are well prepared but not confident. So they will not go to the exam hall. और 80% लोग जो गए, जो maybe they are not well prepared, maybe they are not confident but still they went. Still they followed this strategy of low hanging fruits in the prelims and all, they cleared the prelims. तो देखिए, आप confident ना हो that is okay, but आप prepared, still you can be prepared. And how is that possible? With the help of right focus, right जगह पे hit करना है आपको. और yesterday also the questions which came were very predictable. Means से देखिए, 100 question you cannot predict. In yesterday's paper, I mean on Saturday I was having a class of economy. I teach economy, GS.
So I, in my class, I promised that you will get the question of digital rupee tomorrow, for yesterday's class, yesterday's paper. Suddenly मैंने बोल दिया and later I thought कि गलत तो नहीं बोल दिया मैंने, अगर question नहीं आया तो फिर क्या बोलेंगे student मुझे. Then I thought कि ठीक है, ये मैंने नहीं बोला, ये मेरे experience ने बोला है. Somehow my experience is speaking that this question should come. I may have doubt कि question नहीं आएगा, लेकिन मेरा experience गलत नहीं हो सकता. And the question came, digital rupee. Last year, mains 2023, I will show you, I will post that analysis of mains 23 paper of commerce. Exact same questions they were asked in the mains 23 exam, which we give in our test. क्योंकि test जो है ना वो most predictable, most probable basis पे मैंने बनाए थे. So it is not a magic of any faculty कि राहुल ने predict कर दिया तो बहुत अच्छे paper आ गया. It is the magic of repeated themes pattern that I am going to analyze. I am able to analyze. क्योंकि repeated themes ये बोलती है कि अगर 3 साल पहले venture capital का आया था तो this year or next year venture capital must come. Last year I was saying this point to the mains 23 students and it came, ये आया. Similarly credit rating question in the financial markets, predictable था, आ गया. Mutual fund predictable था, आ गया. अब जो syllabus ही limited है आपका, syllabus is very limited. हमें दिखने में बड़ा लगता है कि सिलेबस बड़ा है, बट एक्चुअली सिलेबस इज नॉट बिग, सिलेबस इज लिमिटेड. व्हाई आई एम सेइंग दिस, जस्ट कंपेयर योर जीएस सिलेबस, पेपर ऑफ प्रीलिम्स एंड जीएस सिलेबस ऑफ मेंस. तो प्रीलिम्स में सिलेबस आपका कितना बड़ा है, प्रीलिम्स में हाउ मेनी पेजेस सिलेबस देखा है आपने, प्रीलिम्स सिलेबस हाउ मेनी पेजेस, 1 पेज, हाफ पेज जीएस, हाफ पेज फॉर सीसेट, और कंप्लीटली हाफ पेज भी नहीं है वो. हाँ, तो ये जो सिलेबस है यहां पे आप, देर आर ओनली 7 लाइन्स ऑफ जीएस एंड 6 लाइन्स ऑफ सीसेट, ये सिलेबस है आपका. ठीक है, तो ये इतना बड़ा सिलेबस आपका प्रीलिम्स का है. बट डज दैट मेक प्रीलिम्स लेस, that means, does that mean that you have to read less number of books? Does that mean that you will spend less time in prelims? Or mains ka syllabus kitna bada hai? Almost, agar aap ye is ko bhi aap base bana ke chalo, it is at least 4 times, minimum 4 times hoga. If you just take the area of this printing, 4 times minimum hai, only 4 paper. Yahan par essay bhi inhone diya nahi hua hai, without essay 4 paper ka hai ye aapka. But does that mean that we have to read 4 times number of books? No. तो यहां पर ये indicative syllabus है और ये आपका exhaustive syllabus है. Same thing is happening in the commerce optional. In the commerce optional, the syllabus is exhaustive. In other optionals, the syllabus is indicative. ये एक differentiation है. Only some people can understand this point. और लोग समझ भी नहीं पाते कि, और लोगों को लगता है कॉमर्स ऑप्शनल इज लेंदी, लेंदी नहीं है, आई एम टेलिंग यू शॉर्टर है, ये अंदर की बात है. इन माय ऑन प्रिपरेशन आई हैड पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन आल्सो, बिकॉज इन 2011 आई स्टार्टेड फर्स्ट अटेम्प्ट, 2012 वाज माय सेकंड अटेम्प्ट. 2012 में वी यूज टू हैव 2 ऑप्शनल्स, 2013 में ओनली 1 ऑप्शनल गॉट रिमूव्ड एंड 1 रिमेन्ड. सो आई हैड बोथ कॉमर्स एंड पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, स्टिल आई चोज commerce, not public administration, even though I was one of the good scorer in public administration also. I had very good grip over public administration as an optional, but still I left that. Why? Because there is never, that is never ending. Daily newspaper padhna padega, daily link karna padega, kuch do book aur padhni padegi. Is baar 4 logon ne kuch aur achhi book padh li, kisi teacher ne apni test series mein koi cheez add kara di, wo maine nahi padhi to main peeche reh jaunga. So these humanities subjects are very open-ended subject, but हमारा subject open-ended नहीं है. In our subject, if suppose I say residential status, तो residential status में whatever provision are there in one book will remain same in another book, will remain same in third book, remains in the fourth book. तो content is very objective. कुछ change होगा ही नहीं. Are you getting?
तो सिलेबस बड़ा नहीं है सिलेबस. व्हाई आई एम डिस्कसिंग दिस पॉइंट पॉइंट टुडे इज दैट यू शुड रिमूव दिस फीलिंग दैट वी आर गोइंग टू एनकाउंटर सम बिंग ऑप्शनल. अब तो भाई कॉमर्स बैकग्राउंड से कोई चॉइस नहीं है तो कॉमर्स ले लिया, अब तो भाई करना पड़ेगा. उस माइंडसेट से मत आइए, कम विद द विनिंग माइंडसेट. कम विद द माइंडसेट कि मुझे 280 प्लस स्कोर करना ही है एंड आई एम टेलिंग यू इट इज डूएबल. कुछ भी इसमें मैजिक नहीं होने सकता. अगर आप 280 लेके आओगे तो मैं बोलूंगा कोई मैजिक वाली बात नहीं की आपने, ये तो करना ही चाहिए था आपको. अगर आप हाँ कैन यू प्लीज रिपीट सेकंड स्टेटमेंट. ठीक है, इनका क्वेश्चन है कि सर व्हाई इट इज हैपनिंग दैट कैंडिडेट हु इज गेटिंग से 150 इन पेपर वन इज गेटिंग 120 इन पेपर टू और मे बी 120 एंड 150. आप ये कह रहे ना, तो मुझे बताइए. पहली बात तो ये है कि ये दोनों इंडिपेंडेंट पेपर हैं, एग्जामिनर भी डिफरेंट है, और यूपीएससी ने अगर सपोज ये मिस्टर ए है मिस्टर बी हैं, यूपीएससी ने अगर इनको 150 दिए हैं तो इनको 150 क्यों नहीं दे सकता पेपर टू में? कोई मतलब इनको क्यों नहीं दे सकता 150 पेपर वन में? अगर यूपीएससी ने इनको 150 दिए हैं तो इनको क्यों नहीं दे सकता? समहाउ दिस इज अ प्रिपरेशन गैप. प्रिपरेशन गैप है और कुछ भी नहीं है. एंड आई हैव वर्कड विद द पीपल टू ओवरकम दिस प्रिपरेशन गैप. मैंने लोगों के साथ काम किया है इस प्रिपरेशन गैप को दूर करने का. तो यहां पर गलती क्या होती है मैं बताता हूं आपको. सपोज आई टॉक ऑफ कैंडिडेट ए. कैंडिडेट ए इज सपोज इज वेरी कॉन्फिडेंट इन पेपर वन. कॉन्फिडेंट है पेपर वन के बारे में. सो ही इज वर्किंग ऑन पेपर वन ओनली. पेपर वन किया जा रहा है, किया जा रहा है, किया जा रहा है, और पेपर टू नहीं किया, एवरेज प्रिपेयर किया. तो ये इम्बैलेंसिंग हो गई, प्रिपरेशन में इम्बैलेंसिंग हुई है. सेम पीपल कैन गेट हाइएस्ट मार्क्स इन बोथ. लाइक अभी जो हमारा 2023 में सुजावल जग्गा जिनका मैं आपको सिलेबस वाला दिखा रहा था, ही गॉट 151 इन पेपर वन एंड 134 इन पेपर टू. ठीक है, और अगर हम इंडिविजुअल पेपर वाइज जाएं हाईएस्ट कितना आया है, पेपर वन में हाईएस्ट आया 154 और पेपर टू में हाईएस्ट आया 135. एंड दीज आर ऑफ टू डिफरेंट कैंडिडेट्स. ये दोनों अलग अलग कैंडिडेट हैं एंड देयर अनदर पेपर हैज बीन वेरी बैड. राइट, सो सपोज ये कैंडिडेट कोई है, इनका 154 प्लस 120 आया और इनका 135 प्लस 120 आया. राइट, वर्सेस दिस पर्सन गोट 285 मार्क्स और इसके आया आपका 274 एंड 255. स्टिल दिस पर्सन इज गेटिंग गुड मार्क्स. तो दिस पर्सन हैज ट्राइड टू बैलेंस बोथ द पेपर्स. दोनों में ही एक्सेलेंस मेंटेन की है. राइट, तो ये कैंडिडेट अगर हैं, ये कैंडिडेट भी यहां पर मूव कर सकते हैं. इफ दिस पर्सन कैन डू, दिस पर्सन कैन ऑल्सो डू. राइट, तो जो आपका क्वेश्चन है द आंसर इज इम्बैलेंसिंग इन द प्रिपरेशन. जस्ट इट 320 भी आ सकते हैं. जो मैं लेक्चर ले रहा हूं ये रिकॉर्डेड रहेगा, मेरी बात आप मार्क करके रखिए. मैं आपको 320 दिलवा सकता हूं गारंटी से, बिल्कुल पॉसिबल है. जो भी गैप है वो प्रिपरेशन गैप है और कुछ नहीं है. आई एम टेलिंग यू माय एक्सपीरियंस इज दिस. ठीक है, बट सर क्या 320 के लिए टारगेट करना चाहिए? टारगेट करना चाहिए. राइट, बट टारगेटिंग 320 इज लाइक टारगेटिंग रैंक वन. रैंक वन के लिए टारगेट करना सुनने में अच्छा लगता है, बट हाउ मेनी पीपल विल गेट रैंक वन? वन टू, अब नीट की तरह तो होगा नहीं, 67. अगर ऐसे आ गया तो फिर क्या होगा, क्वेश्चन हो जाएगा यूपीएससी के ऊपर ही, क्योंकि लोगों को यह भी हजम नहीं होगा कि 67 कैसे आ गए. आर यू गेटिंग? तो टारगेट करना बहुत अच्छी बात है 320 प्लस, बट अगेन वी हैव टू बी प्रैक्टिकेबल. आई डोंट वॉन्ट टू मेक यू आइडियलिस्टिक. हमें विनिंग माइंडसेट रखना है, लेकिन अगेन वी हैव टू बी प्रैक्टिकल.
भाई अचीवेबल क्या है और कितने से हमारा काम हो जाएगा, हमें काम होने से मतलब है, हमारा काम हो जाएगा 285 से तो हमें क्या प्रॉब्लम है। अब सुजावल जग्गा ही गोट 137 रैंक, मार्कशीट में दिखाता हूं उनकी, वेयर डिड ही लैक, कहां पे लैक किया उसने, मार्कशीट देख के बताइएगा, मार्कशीट देख के बताइएगा कहां पर लैक है इनका, ऐसे क्लियरली विजिबल 250 में से 88 मार्क्स आए हैं। और अगर आप अभी भी देखो, आप ये देखो, सिंपल देखो, जितने मार्क्स 250 में से कॉमर्स में आए हैं, ऑप्शनल में आए हैं, 250 में से 150 आए हैं, 250 में से 134 आए हैं, क्या किसी भी जीएस सब्जेक्ट में आए हैं इतने मार्क्स? तो ये जो एवरेज बढ़ाया है वो ऑप्शनल इनका एवरेज बढ़ाया है, जीएस से आप कभी रैंक नहीं ला सकते। तो ऐसे में किस्मत खराब थी, लिटरली किस्मत खराब थी। व्हेन द रिजल्ट केम, मार्कशीट केम, I was having a talk with him and he said ki I could not have done better than this. Simple. मैं इससे बेटर नहीं कर सकता था, this thing I know. अगर आप मुझसे वापस लिखने के लिए बोलोगे ऐसे को, मैं वापस से सेम ही लिखूंगा. So what is the game? The game is subjectivity, human subjectivity, and that is possible. जब मोदी जी 303 से 240 पे पहुंच सकते हैं, the invincible prime minister of India, वेरी हार्ड टास्क मास्टर, पॉपुलर ब्रांड, द पोस्टर बॉय ऑफ द इंडिया, तो आप क्या मान के चल रहे हो? सब्जेक्टिविटी कितनी ज्यादा हो सकती है लोगों के बीच में? वी आर ऑल्सो पार्ट ऑफ द सेम सोसाइटी, वी कैन नॉट ब्लाइंडली से कि भाई हमारी रैंक वन आ ही रही है, और जिसकी रैंक वन आती है उस पर भरोसा भी नहीं होता हमें कि इसकी रैंक वन कैसे आ गई। दिस ईयर आदित्य श्रीवास्तव, ही इज ऑल्सो, ही गॉट माइंटरिंग फ्रॉम मी। अब जब रैंक आई तो आई चेक्ड इट 3 times कि ये सेम पर्सन है, क्योंकि मुझे भरोसा नहीं है उसके ऊपर। आईपीएस के लिए ठीक है, लेकिन रैंक वन के लायक तो मुझे मतलब ऐसा लगता है ना, जो हमारे आसपास लोग होते हैं, हमें लगता नहीं कि रिस्की रैंक वन आ सकती है। हम बोल तो दें, अब मैं आपको सबको बोलूंगा कि रैंक वन आ सकती है आपकी, लेकिन अगर रैंक वन आ गई ना तो मैं 2 बार चेक करूंगा, यही है क्या भाई, चेक कर लो एक बार एडमिट कार्ड में। आर यू गेटिंग? तो मेरे लाइफ में तो भाई मेरे क्लोज सर्किल में रैंक वन किसी की फर्स्ट टाइम आई है, मेरे स्टूडेंट की किसी की फर्स्ट टाइम आई है, तो मुझे तो डाउट होगा पहली बार में, बट मैं उससे एक्सपेक्ट नहीं करता था कि रैंक वन उसकी आ जाएगी, तो उसकी रैंक वन आ गई। और लिटरली सुजावल ने मुझे बोला था, सुजावल एंड आदित्य श्रीवास्तव बोथ वर इन द सेम अकेडमी, दोनों आईपीएस हैं, दोनों की ट्रेनिंग चल रही थी, दोनों ने ही यूपीएससी 2023 दिया था। एंड ही टोल्ड मी, सर एवरी पर्सन इन आईपीएस प्रोबेशनर जिन्होंने एग्जाम दिया था, उन्होंने पहला, जिन्होंने इंटरव्यू दिया था उन्होंने पहले अपना रिजल्ट चेक किया फिर मेरा रिजल्ट चेक किया। सपोज आई एम द पर्सन, तो पहले मैंने अपना चेक करूंगा फिर सुजावल जग्गा का, क्योंकि सबको उम्मीद ये थी कि ही विल बी इन द टॉप 5 टॉप 3, दैट लेवल ऑफ कैलिबर। और कहां पे डलाया इसको? सब्जेक्टिविटी ने मारा है इसको। सब्जेक्टिविटी ने कहां मारा है? एसे एंड पर्सनैलिटी टेस्ट। I consider him not less than 205 marks in any manner, personality wise, communication wise, clarity of thought wise, humbleness, everything, but unexplainable, right? Second student is Madhav Agarwal got 211 rank. अब इनका स्कोर देखिए, his score in commerce is less, 150 127, ठीक है, but essay में he did better than him, 11 marks extra ले आए। personality test में कितना gap आ गया? 205 marks, that means almost 30 marks gap।
Now, how do we explain this? This person is, you know, this person, his Madhav Agarwal was third attempt tha. He did not have any prior rank. He got 205 marks. And usko bhi maine bola tha, Madhav ko bhi, ki 200 plus marks tumhare aane chahiye. He got the same marks. He also deserved this. I'm not saying he did not deserve. He also equally deserved this 205 marks. तो सब्जेक्टिविटी जो है वो हमारे यहां पर है, लेकिन ऑप्शनल में सब्जेक्टिविटी नहीं है. ऑप्शनल में सब्जेक्टिविटी इज वेरी वेरी लेस. हाँ, आप कह सकते हैं कि सर यहां पर 150 है तो 127 क्यों है. समटाइम द यूपीएससी डज दिस. यूपीएससी करती है कभी कभी ऐसी. इन 22 देर आर मैनी पीपल हैविंग 150s इन पेपर टू. लास्ट ईयर 150, 147, 145 थे. दिस ईयर इट इज 135 हाईएस्ट. But the point is, still we can get good rank. That is what I want to tell you. अगर सुजावल जग्गा के 285 marks हैं और अगर आप इनको एवरेज लगा लो, 120 पहुंचा दो इनको एवरेज, ठीक है, पहुंचा दो उसको एवरेज, कितना हो गया. वैसे एवरेज 125 होता है, बट स्टिल आई एम टेकिंग 5 मार्क्स लेस. 32 मार्क्स एड हो गया. पर्सनैलिटी टेस्ट में इफ नॉट 200 190 ले जाते हैं, तो 32 प्लस 46 मार्क्स एड हो गया. 984 प्लस 36 मार्क्स कितना हो गया, 1030 मार्क्स, राइट. 1030 मार्क्स पे क्या रैंक बनती है, आई एम टेलिंग यू. आप देख के बताइए हाउ मच रैंक ऑन 1030. ये यूपीएससी मार्कशीट है. यूपीएससी जो क्वालिफाइड लिस्ट की आती है ना, कितनी है, 16 रैंक, 17 रैंक, 18 रैंक. अगर आपको IAS मिल जाएगा, होम कैटर मिल जाएगा, IFS मिल जाएगा, जो सर्विस आपको चाहिए वो मिल जाएगी आपको. रैंक वन के पीछे मत भागो यार. रैंक वन आएगी तो ठोक के आएगी, और नहीं आएगी तो आप कुछ नहीं कर सकते. रैंक वन का कुछ भरोसा नहीं है. रैंक वन के पीछे नहीं भागना है हमें. 320 के पीछे भी नहीं भागना है. आई एम नॉट सेइंग कि आप प्रिपेयर मत करो, बट अपने आप को प्रैक्टिकल रखो. अपना टारगेट के लिए रखो कि हमें कॉमर्स से उतना एडवांटेज लेना है कि हमारी रैंक टॉप 20 में पहुंच जाए, बट कॉमर्स में 120 आ जाए, ये हमारा ऑब्जेक्टिव नहीं है. हो सकता है कि सेम प्रिपरेशन से 320 भी आ जाए, जब अगर पता लगा. इफ सपोज यूपीएससी इज गिविंग 154 मार्क्स ईयर, सेम कंटेंट, बल्ले बल्ले हो गया, 285 का 305 पहुंच गया. बट सेइंग दैट वी शुड गेट 320 प्लस 300 प्लस इज ऑफ नॉट मच हेल्प. आपको मैं मार्कशीट से यहां पे शो कर रहा हूं सारी चीजें, कि आप द सेम पर्सन, अगर उनके एसे और पर्सनैलिटी टेस्ट में सब्जेक्टिविटी नहीं होती, तब भी सेम पर्सन वुड हैव गॉट टॉप 20 रैंक विद द सेम स्कोर. और ये अनएक्सप्लेनेबल है. 88 मार्क्स, आप देखिए कितने सारे लोगों की मैंने मार्कशीट दिखा रहा हूं आपको मैं, जो जिनकी रैंक कम आई है. माधव का 99 मार्क्स है, इनके भी कम है मार्क्स कंपेरेटिवली. आई विल से कमलेश कुमावत 100 मार्क्स हैं, ठीक है, सबके ज्यादा ही आप देख रहे हो. समीक्षा मेत्रे 117 मार्क्स हैं, समीक्षा के 117, और पर्सनैलिटी टेस्ट में 190. आई कंसिडर समीक्षा टू बी एवरेज कैंडिडेट, 302 रैंक है. कॉमर्स ऑल्सो एवरेज मार्क्स 130, 129. बट यहां पे इन्होंने एवरेज मेंटेन रखा है और यहां पर एवरेज मेंटेन रखा है, राइट. तो अगर आप इस तरह से एनालाइज करेंगे चीजों को, देन दिस इज शिवानी गुप्ता. शिवानी गुप्ता एवरेज कैंडिडेट एकदम एवरेज. मार्क्स देखिए एसए में कितना है, 112. पर्सनालिटी टेस्ट 200.
कॉमर्स 125-129 तो अब बेसिकली क्या है, क्या पर्सनालिटी टेस्ट में इन्होंने ज्यादा मेहनत की थी? हाँ, कुछ ऐसा हुआ था कि सम क्वेश्चन गॉट क्लिक्ड फ्रॉम द मॉक इंटरव्यू, मैंने मॉक इनका लिया था तो मॉक से कुछ क्वेश्चन डायरेक्टली हिट हो गए थे, वो किस्मत चल गई इनकी. बट अगेन सब्जेक्टिविटी के में इनको प्लस रहा, यहां पर इनके लिए प्लस रहा, और यहां पर अगर इनका स्कोर कम भी रहा स्टिल शी गॉट गुड रैंक. सो वी शुड टारगेट 320 प्लस डेफिनेटली. सो कमिंग बैक प्रीवियस क्वेश्चन पैटर्न, हम रिपीटेड थीम्स पे 70% मार्क्स के लिए काम करेंगे. एंड फॉर दिस 70% मार्क्स व्हाट वी विल डू, फर्स्ट इज रिवर्स इंजीनियरिंग. सो बेसिकली व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस, व्हेन एवर वी स्टार्ट एनी चैप्टर, बिफोर स्टार्ट ऑफ एनी चैप्टर, ऑलवेज स्कैन द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन. बी ग्रीडी, ग्रीडी बन जाओ एकदम. आपने ग्रेजुएशन का एग्जाम दिया होगा, बीकॉम, बीबीए, व्हाटसो एवर, वहां पर हम कैसे तैयारी करते हैं? 10 ईयर उठाते हैं, और जो ट्यूशन पढ़ाने वाले भैया होते हैं वो बता देते हैं भाई ये क्वेश्चन तो आ रहा है, पहला क्वेश्चन वही आता है जो ट्यूशन वाले भैया बताते हैं. मैं गलत तो नहीं बोल रहा हूं, मैंने भी ऐसे किया है, और मैं तो रैंक 5 मुझे मिल गई यूनिवर्सिटी में इसी तुक्के से. तो स्ट्रेटजी इज नॉट टू रीइन्वेंट द व्हील, स्ट्रेटजी इज नॉट टू बिकम द प्रोफेसर ऑफ द सब्जेक्ट, स्ट्रेटजी इज टू पिक अप द राइट थिंग. पहले एग्जाम क्रैक करके रैंक ले आओ, बाद में मास्टरी कर लेंगे. तो रिवर्स इंजीनियरिंग का मतलब है कि आप पहले प्रीवियस क्वेश्चन देख के स्टार्ट करो पढ़ना, तो आप उससे क्या बेनिफिट होगा. अब ये चीज मैं आपको बता रहा हूं नॉट ओनली फॉर द स्टडी, ये मैं क्लास में तो फॉलो करता ही हूं. यू हैव टू फॉलो सेम थिंग इन रिवीजन, यू हैव टू फॉलो सेम थिंग इन आंसर राइटिंग, यू हैव टू फॉलो सेम थिंग एवरी टाइम. यही अप्रोच आपको मार्क्स दिलाएगा, क्योंकि 70% आपको इन्हीं क्वेश्चंस में लेके आने हैं. आपको यहां से आपका डीक्लटरिंग होगा, बेनिफिट क्या होगा, डीक्लटरिंग. डीक्लटरिंग मींस सपोज इन एनी बुक, सपोज ये हमारी ओबी की बुक है. अब इस ओबी की बुक में जो हमारा फर्स्ट चैप्टर है, यहां पे आई हैव गिवन यू अप्रोक्सीमेटली 18 कॉन्सेप्ट मैंने दिए हैं, ठीक है. अब 18 में से 8 कॉन्सेप्ट्स विच आर हाईली इंपॉर्टेंट, वी हैव टू मास्टर दोस कॉन्सेप्ट. अदर कॉन्सेप्ट्स आर इंपॉर्टेंट डेफिनेटली टू अंडरस्टैंड दीज कॉन्सेप्ट ऑल्सो एंड टू मेंटेन ए फ्लो, एक फ्लो बनाने के लिए वो भी जरूरी है. बट 8 कॉन्सेप्ट कौन से होने वाले हैं वो कहां से पता चलेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से, ठीक है. नॉर्मली क्या होता है ना कि व्हेन वी स्टार्ट समथिंग, जो प्राइमरी एनर्जी होती है दैट गोज, जो प्राइमरी एनर्जी होती है दैट गोज इनटू वेस्ट थिंग्स, यूजलेस थिंग्स, राइट. तो व्हेन यू स्टार्ट समथिंग, इफ यू एनालाइज द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, यू स्टार्ट फ्रॉम देयर, सो यू यूटिलाइज योर प्राइम एनर्जी एट द राइट प्लेस. इन कोर एरियाज जो आपका बेस्ट टाइम होता है ना, क्योंकि होता क्या है, सपोज वी स्टडी फॉर 2.5 आवर्स इन द क्लास, तो 2.5 आवर्स में जो स्टार्टिंग का 1.5 आवर होता है दैट इज अ कोर, दैट इज अ प्राइम एनर्जी. तो अगर हम वो चीज राइट जगह पे लगाएंगे, इट इज वर्थ पुटिंग दिस मच ऑफ टाइम, रादर देन जो मन में आ रहा है पढ़ाए जा रहे हैं, जो मन में आ रहा है आपको इंप्रेस करने के लिए मैं पढ़ा रहा हूं, बट एग्जाम में तो चीज आने नहीं है, एग्जाम में है बट उतना उसका स्ट्रेंथ नहीं है, व्हाट इज द पर्पस. तो प्राइम एनर्जी कोरियरस में लगानी है, एंड नॉन प्राइम एनर्जी आपको लगानी है पेरिफेरल एरियाज में. पेरिफेरल एरियाज को छोड़ना नहीं है, बिकॉज इन द पेरिफेरल एरियाज ऑल्सो वी हैव टू स्कोर 50%. यहां पर भी अगर क्वेश्चन आएगा तो 50% स्कोर यहां पर भी स्कोर करना है हमें.
अगर हमें 70% मेंटेन करना है तो सिक्स से, अगर हमें 60% मेंटेन करना है स्कोर टारगेट 300 प्लस, तो 70% इन कोर एरियाज एंड 50% इन नॉन कोर एरियाज. नॉन कोर एरियाज यानी कि जो क्वेश्चंस रिपीटेड नहीं है, सिलेबस का पार्ट है, आ सकते हैं लेकिन उतना फ्रिक्वेंट नहीं है, वहां पर हमारा एवरेज प्रिपरेशन रहेगा. वहां पर हम बेस्ट नहीं कर पाएंगे बिकॉज इफ यू डू दैट देन वी विल नॉट बी एबल टू जीएस. फिर जीएस नहीं कर पाएंगे, प्रीलिम्स क्लियर नहीं कर पाएंगे, तो क्या फायदा फिर, है ना. अभी मेरे पास स्टूडेंट्स आ रहे हैं, दोस्त हुआ क्लियरिंग द प्रीलिम्स. आई एम वेरी हैप्पी कि अब आपने मुझे काम करने का मौका दिया है आपके ऊपर. अगर आपने मेरा कोर्स ज्वाइन किया और प्रीलिम्स क्लियर नहीं किया तो आई ओनली गॉट द मनी बट आई डिड नॉट गेट द रिजल्ट फ्रॉम यू. तो मुझे जब तक रिजल्ट नहीं मिलेगा तो उस मनी का मैं हाउ विल आई जस्टिफाई, यू नो हाउ विल आई जस्टिफाई फॉर द फ्यूचर ऑल्सो फॉर माई स्टूडेंट्स कि आपके यहाँ पे क्या रिजल्ट रहा, है ना. तो मैं तो चाहूंगा ना कि आप रिजल्ट निकालो, और आपके रिजल्ट के लिए आपका प्रीलिम्स भी क्वालिफाई होना जरूरी है. तो यहाँ पे हम लोग अगर क्लास में मेहनत करने के बाद आपको टाइम भी दे सकें कि आप प्रीलिम्स की प्रिपरेशन भी कर सको, जीएस मेंस की प्रिपरेशन भी कर सको, तभी तो रैंक लेके आओगे आप. बिकॉज अब यहाँ पे हमारे पास ऐसे स्टूडेंट्स की मार्कशीट भी है जिनका रैंक नहीं आया बट हम क्लेम नहीं कर पाते, हम उसको क्लेम, आई मीन नॉट फ्रॉम द कमर्शियल परस्पेक्टिव बट फॉर यू ऑल्सो. आप भी उस पर्सन से इतना मोटिवेट शायद फील ना करो कि ठीक है सिलेक्शन तो नहीं हुआ ना. अब ये मार्कशीट मैं आपको दिखाता हूं, एक ये मार्कशीट है, ठीक है. आप इसमें देखिएगा कॉमर्स में कितना मार्क्स है, 153, 131, 284, हाईएस्ट 285 है, 284, बट नॉट रिकमेंडेड. ये सिचुएशन अवॉइड करनी है. यस, सेम ईयर, नाम भी बता देता हूँ, जयंत गर्ग. हाँ, रिजर्व लिस्ट में जाएगा क्योंकि कट ऑफ 2953 ही गई है जनरल कैटेगरी, रिजर्व लिस्ट ही है डेफिनेटली. बट जो यहाँ पर भी देखेंगे आप, सब्जेक्टिविटी पर्सनैलिटी टेस्ट में है, एसए में है, और थोड़ा जीएस में भी हल्का हल्का बूस्ट हो सकता था. तो प्रोबेबली अगर जीएस में हल्का सा बूस्ट होता, हल्का सा टेस्ट में और हल्का सा एसए में जाता, तो भी आपका काम हो जाता. तो मल्टीपल सिनेरियोज है, हमें सारी चीजों को बैलेंस करके चलना है. बिकॉज आवर पर्पस इज नॉट टू बिकम द टॉपर ऑफ कॉमर्स ऑप्शनल, आवर पर्पस इज टू बिकम द टॉपर ऑफ यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम. वहां पर जीएस भी इंपॉर्टेंट है, मानना पड़ेगा हमें. बिकॉज आई हैव नो बेनिफिट इन गिविंग यू 300 मार्क्स इफ यू डोंट स्कोर ए रैंक. क्या मतलब है उसका, बट इफ यू स्कोर ए गुड रैंक, इवन इफ यू गेट 260, आई विल बी हैप्पी. आई विल से कि ठीक है, बहुत रैंक आई है, देखो 260 मार्क्स आए हैं, आई एम हैप्पी क्योंकि आपकी रैंक आ गई और आप भी हैप्पी हो. आपको भी तो वही चाहिए, आपको रैंक चाहिए कि मार्क्स चाहिए, रैंक चाहिए आपको. तो हमारा अल्टीमेट गोल होना चाहिए रैंक लेके आना. तो वहां पर कॉमर्स को हमें ऑप्शनल को, हमारी बैकग्राउंड को ऑप्टिमाइज करना है. इट शुड नॉट बिकम ए बर्डन, रादर इट शुड बिकम आर स्ट्रेंथ. ये हमारे लिए बर्डन ना बनके हमारी स्ट्रेंथ बने और यहां से हम टाइम सेव करके जीएस में यूज कर सकें. बिकॉज होता क्या है कि जब हम कोई भी चीजें स्टार्टिंग फेज में होते हैं तो वी ट्राई टू पुट 100% एफर्ट इन दैट, बट लेटर वी रियलाइज कि अगर नहीं भी किया होता ना तब भी ठीक रहता. ठीक है, आई होप दिस डिस्कशन इज हेल्पिंग यू समवेयर. आज का जो डिस्कशन है ये हेल्प हो रहा है आपको. ओरिएंटेशन होना बहुत जरूरी है बिकॉज द माइंड सेट विच यू हैव ऑन अ डेली बेसिस, द वाई दिस, वाई नॉट दिस, इवन इफ आई फॉलो दिस थिंग विदाउट टेलिंग यू, मैं आपको बिना बताए ये चीज फॉलो करता हूँ, बट इफ यू ऑल्सो नो दिस बैकग्राउंड प्लान कि ऐसा क्यों हो रहा है, सर आप ऐसे क्यों पढ़ा रहे हो, ये आप क्वेश्चन ऐसे क्यों चूज कर रहे हो, देन प्रोबेबली यू विल अप्रिशिएट कि हमारा टारगेट रैंक लाने का है, हमारा टारगेट
किसी भी कॉन्सेप्ट को सिर्फ मास्टरी करने का नहीं है कि हम उस कॉन्सेप्ट में मास्टर बन जाएं, वो हम करेंगे जितना रिक्वायर्ड है, बट अगेन जितना रिक्वायर्ड है उतना ही करेंगे। जो सीए बैकग्राउंड के लोग होते हैं दे फेल इन पेपर वन मिजरेबली, आई एम टेलिंग यू, सीए बैकग्राउंड के लोग पेपर वन में मिजरेबली फेल होते हैं बिकॉज दे टेक इट टू बी ग्रांटेड। बिल्कुल, मैंने भी लिया था, क्योंकि आपके व्यू क्या होगा सीए के बारे में कि पेपर वन तो अच्छा होगा, वो भी बन जाता है। आप जब एक इंसान को चार बार बोलोगे कि भाई तुम्हारा पेपर वन तो अच्छा होगा, तो उसको पता है कि मेरा अच्छा नहीं है, तब भी उसको ऐसा लगने लगा कि हाँ मेरा अच्छा है। अब मोदी जी को सबने बोला कि आप तो आ ही रहे हो, तो उनको भी लगने लगा मैं तो आ ही रहा हूं, सबको लगने लगा गुब्बारा फूल गया कि आ रहे हैं 400 पार हो रहा है, इसी गुब्बारे की वजह से तो डाउन हुआ है मामला। ये जो ओवर कॉन्फिडेंस था, उनको लगने लगा कि तीसरी बार 400 पार लगने लगा ये गुब्बारा वो बबल, तो लोगों ने मेहनत करनी बंद कर दी कि मोदी जी रैली कर लिया बहुत है, क्या करेंगे, नीचे लेवल पे लोगों ने काम ही नहीं किया। तो बेस्ट एग्जांपल हाउ द थिंग्स कैन टर्न अगेंस्ट यू, ओवर कॉन्फिडेंस हैपन सो मेनी टाइम्स, बहुत होता है। तो बहुत ही थिन लाइन ऑफ आपको यू नो वेरी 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 थिन लाइन वेयर यू हैव टू वॉक, कि आपका स्ट्रॉन्ग एरिया आपके साथ में भी रहे और आप उस पर टाइम भी वेस्ट ना करो, आप उसको इग्नोर भी ना करो और आपको उसको स्ट्रेंथ भी बना के रखो, टाइम भी आपका वहां से सेव होना चाहिए एंड आपकी स्ट्रेंथ भी उसमें रहनी चाहिए। ये थिन लाइन पे आपको वॉक करना है, टाइट रोप यू हैव टू वॉक। आज हमारा 24 में जो लोग एग्जाम लिख रहे हैं उनके लिए भी मेरा सेशन है, टुडे आई हैव द सेशन एट 7 PM फॉर देम हु आर राइटिंग मेंस दिस ईयर, जिनका प्रीलिम्स क्वालिफाई हो रहा है। उसमें मैनी पीपल आर सिलेक्टेड ऑल्सो, जिनका सिलेक्शन हो चुका है, मैनी पीपल आर गुड स्कोरर्स ऑफ कॉमर्स ऑल्सो, सभी लोग आएंगे, उनको भी सेम चीज मैं बताऊंगा जो आपको बता रहा हूँ, मैं उनको सेम चीज रिमाइंड कराऊंगा उनको, बिकॉज फंडामेंटल रिमेन सेम। इट इज नॉट दैट यू आर ए बिगिनर सो आई एम टेलिंग यू समथिंग वेरी बेसिक थिंग और उनको मैं कुछ और जाके बताऊंगा, उनको भी सेम चीज बताऊंगा, मैं सेम डिस्कशन आई विल डू विद देम एज वेल, उनको सेम चीज याद दिलाऊंगा, भाई ये भी पढ़ना पड़ेगा आपको, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से शुरू करो, डोंट थिंक यू आर ए प्रो, यू आर स्टिल ए बिगिनर, इफ यू हैव दैट माइंड सेट देन यू कैन विन एनी टाइम। जो रैंक ला चुके हैं उनको भी सेम बताऊंगा कि आप भी ये फॉलो करो, बिकॉज जब पेपर आता है और आपकी कॉपी एग्जामिनर के सामने जाती है, एग्जामिनर डू नॉट नो वेदर दिस पर्सन इज ए फर्स्ट अटेम्प्टर और सीए और एमबीए और सिंपल बीकॉम और ए आईपीएस ऑफिसर, उनको नहीं पता होता। हाउ डू दे नो यू फ्रॉम योर आंसर्स? तो अगर आप आंसर लिख देंगे तो आप टॉपर बन जाएंगे, अगर वो आईपीएस ऑफिसर ऑलरेडी सिलेक्टेड है और नहीं लिखेगा तो नहीं बनेगा, सिंपल, देयर इज नो डिफरेंशिएशन। ठीक है, तो कमिंग बैक, 70% स्कोर करने के लिए रिवर्स इंजीनियरिंग करना बहुत जरूरी है, पेरिफेरल लेयर्स में 50% स्कोर करना जरूरी है। सेकंड थिंग इज जो हम क्लास में कराएंगे डेफिनेटली दैट इज वेल बी द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, और आपको होम असाइन यू नो क्लास अटेंड करने के साथ में होम असाइनमेंट्स आपके जरूरी हैं। होम असाइनमेंट्स आंसर राइटिंग के लिए दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर द रिविजन ऑल्सो एंड दिस इज वेरी क्रूशियल। होम असाइनमेंट से ही आपके नोट्स मेकिंग हो जाएगी, आप आंसर लिखेंगे और आंसर्स आप जब लिखेंगे तो दीज विल बिकम योर नोट्स। तो वट एवर टॉपिक आई डिस्कस हियर बेस्ड ऑन दैट आई गिव यू होम असाइनमेंट एंड यू मेक द नोट्स ऑफ दैट एंड दिस इज ओपन बुक, मीन्स आप इसको देख के लिखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज इनिशियली आवर पर्पस इज नॉट टू टेस्ट यू और यू शुड ऑल्सो नॉट टेस्ट योर सेल्फ इनिशियली, इनिशियली यू शुड ट्राई टू लर्न फ्रॉम एवरी अपॉर्चुनिटी।
जीएस में काम नहीं आएगा, जीएस में काम नहीं आएगा ये। बट लर्निंग है ना, आर यू डू यू एग्री कि इट इज हेल्पिंग? ये ऑप्शन में काम आ सकता है, ये वहां पे काम आ सकता है जहां पर पहले से पता हो कि ये पेपर आने वाला है। पेपर लीक हो गया, पेपर लीक हो चुका है पहले, तो क्या करोगे आप, उसको रट के चले जाओगे? मैं तो वही करने के लिए बोल रहा हूँ आपको। नहीं, दूसरे ऑप्शन में हो सकता है, वो ऑप्शन में जहाँ पर सेम चीज रिपीट होती है, कंटेंट वेरी नहीं करता। कुछ सब्जेक्ट ऐसे जहाँ पर कंटेंट बहुत वेरी कर जाता है, वहां पर ये पॉसिबल नहीं है। जीएस में नहीं कर सकते, जीएस में एवरी टाइम इट इज अ न्यू क्वेश्चन, जीएस में नहीं पॉसिबल। जीएस में ओनली वेरी लिमिटेड टॉपिक्स यू कैन डू, फॉर एग्जाम्पल इन जीएस 3 इंक्लूसिव ग्रोथ यू कैन डू। कुछ टॉपिक्स हैं जो बहुत ही फेवरेट टॉपिक है, इंटरनल सिक्योरिटी में आप कर सकते हो, इंटरनल सिक्योरिटी रिपीट होता है बहुत। एग्रीकल्चर नहीं कर सकते, मैक्रो इकोनॉमी ओनली फॉर फ्यू टॉपिक्स, जैसे लैंड रिफॉर्म्स रिपीट होता है, इंक्लूसिव ग्रोथ रिपीट होता है, फूड प्रोसेसिंग रिपीट होता है, तो हार्डली देर आर 15-20 टॉपिक्स वेयर यू कैन डू दिस, वहां पर रिपीट होते हैं क्वेश्चन, बट दैट विल बी ओनली 2 क्वेश्चन इन द एग्जाम, फाइनल एग्जाम में 2 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे वहां से। ठीक है जी, तो ये हमें करना है, और बाकी आपके कुछ क्वेश्चन तो पूछिए। अभी मेरा डिस्कशन कंप्लीट नहीं हुआ है, दैट विल कंटिन्यू, डोंट वरी। चलिए ठीक है, तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की इंपॉर्टेंस है, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की लिए हम लोगों ने आपको व्हाट विल बी द अप्रोच, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का अप्रोच क्या रहेगा, इन क्लास जो हमारे क्वेश्चंस होते हैं, इफ वी विल नॉट बी एबल टू कवर 100% द क्लास, देखिए 100% 45 ईयर्स के कवर नहीं कर सकते, यू विल एग्री विद दिस। ठीक है, तो यहां पर जो भी हमारे रिपीटेड थीम्स है वो हम कर सकते हैं, एंड स्पेशली वी विल टेक केयर ऑफ लास्ट 5 ईयर्स, ये 45 ईयर्स का रहेगा। ठीक है, उसके अलावा आपको जो आपको पीवाईक्यू सॉल्यूशन दिया है ये आपको यूज कैसे करना है, न्यूमेरिकल में तो डेफिनेटली टू क्रॉस चेक योर आंसर, एंड थ्योरी में वेरी गुड स्पेशली इन पेपर 1, दिस इज द कंटेंट, थ्योरी पेपर 1 जो पीवाई का सॉल्यूशन है ये आपका, दिस कैन बी यूज्ड एज ए बेस मटेरियल। पेपर 1 की थ्योरी के लिए ना हमारी बुक को साइड रख दो, सिर्फ थ्योरी पोर्शन के लिए, क्लास में हम लोग कॉन्सेप्ट पे फोकस करेंगे, बेसिक क्लियर करेंगे, न्यूमेरिकल करेंगे। ठीक है, और थ्योरी आप पीवाई के सॉल्यूशन से करोगे, पीवाई के सॉल्यूशन जो प्रिंटेड वाला है दैट इज द बेस्ट वे टू डू द थ्योरी ऑफ एनी टॉपिक। मटेरियल मे यूज वे मे यूज, बट जो भी मटेरियल में से काम की चीजें वो हमने पीवाई क्यू में डाल दी है, बिकॉज पीवाई क्यू पेपर 1 का भी रिपीट होता है, सर्टन थ्योरियाज देर आर वेरी लिमिटेड थीम्स विच रिपीट। लिमिटेड थीम्स ही रिपीट होती हैं, सो मेनी टाइम्स लिमिटेड थीम्स आर रिपीटिंग। ओके, तो ये सिलेबस का प्रिंटआउट आपको निकालना है, राइट? नाउ कम्स द रिविजन पार्ट, हाउ डू वी रिवाइज। तो क्लास नोट्स वट एवर वी आर राइटिंग हियर प्लस इफ आई गिव एनीथिंग फ्रॉम द बुक जो मैंने क्लास में रेफर किया है, दिस इज वन थिंग यू हैव टू रिवाइज। Second thing is, if there are any difficult concepts, then what you can do, you can use
the media devices, audio, video in your mobile phone. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. देखिए मैं आपको डेली वाइज, मैं आपको डेली आपको रिमाइंड नहीं करा पाऊंगा कि आप ये काम कीजिए. ये आपको अभी से ध्यान में रखना पड़ेगा कि इट शुड बिकम योर रिचुअल. ये हैबिट बन जानी चाहिए आपकी. जो भी आप लोग कहते हैं ना कि सर ये चीज याद नहीं होती, आप उसको वीडियो रिकॉर्ड कर लीजिए, ऑडियो रिकॉर्ड कर लीजिए, गिव सम टाइम टू इट एंड दैट विल बिकम योर परमानेंट एसेट. सेम वीडियो सेम ऑडियो यू कैन लिसन 100 टाइम्स. आज भी इसको सुनिए, एक हफ्ते बाद भी सुनिए, आपका सब्जेक्ट टेस्ट है दो हफ्ते बाद तब भी इसको सुनिए, छः महीने बाद जब आपका पूरा सिलेबस पूरा हो जाएगा फिर आप उसको सुनना चाहते हैं, सब्जेक्ट रिवाइज करना चाहते हैं, सुबह से शाम तक सुन डालिए उसको. एक आपको कॉन्फिडेंस देगा, आपका खुद का वॉइस है, आपने जिस तरह से पढ़ा उसी तरह से आपने बोला. सो आई एम टेलिंग यू वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, मोबाइल फोन का यूज हम लोग सही जगह करें तो इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिसोर्स. बिकॉज व्हेन वी स्पीक समथिंग वी हैव सम इमोशंस एंड वी कैन टेल टू आर सेल्फ, अपने आप को बता सकते हैं समथिंग दैट वी कैन नॉट राइट. हम लिखने में थोड़ा वी कैन बी बिट लेजी, लिखने में थोड़ा मेहनत लगती है, बट लिखेंगे अगर लिखेंगे नहीं तो कम से कम एक ऑडियो खोल के नोट्स लेके बैठ जाइए और एक्सप्लेन कर दीजिए. ओके, व्हाट आर द फाइव इंपॉर्टेंट फीचर्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ एसपी रॉबिन्स फॉर द ऑर्गेनाइजेशन कंटिंजेंसी थ्योरी, व्हाट इज द व्यू ऑफ हेनरी फयोल ऑन द स्ट्रक्चर ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. तो यू रिकॉर्ड दिस थिंग और उसको समराइज करके रिकॉर्ड कीजिए कि पॉइंट नंबर वन ये, पॉइंट नंबर टू, पॉइंट नंबर थ्री, पॉइंट नंबर फोर. जब आप ट्रेवल कर रहे होंगे, व्हेन यू आर, एक बार कई बार होता है कि पढ़ने का मन नहीं करता. वंस इन ए मंथ यू विल हैव दिस फेस, 4 to 5 days पढ़ने का मन नहीं करेगा, अंदर से गिल्ट फील हो रहा होगा, आपको घर से बाहर भी निकलने का मन नहीं करेगा, रूम से बाहर भी निकलने का मन नहीं करेगा, कहीं घूमने का मन भी नहीं करेगा, लेकिन पढ़ भी नहीं पाओगे, बुक खोलने का मन नहीं करता उस टाइम पे. तो बेस्ट यह है कि अपनी ऑडियो रिकॉर्डिंग खुद सुन लीजिए, ईयरफोन लगाइए, कम से कम वो बैठ के सुनिए, कुछ तो दिमाग में जाएगा, लिटरली बिल्कुल बेनिफिशियल है ये. मतलब आई, देखिए अभी हम, अभी तो आपके बहुत ज्यादा ये सब चीजें आ गई है, बट आई रिमेंबर व्हेन आई यूज टू प्रिपेयर 2012-13 में आई यूज टू लिसन न्यूज ऑन AIR. देर इज एनालिसिस विच कम्स इन द इवनिंग, आई डोंट रिमेंबर एग्जैक्ट नेम राइट नाउ. डेली न्यूज एनालिसिस आता था न्यूज ऑन AIR पे, जो गवर्नमेंट चैनल है आपका, आकाशवाणी पे. ठीक है, I still remember few conversations which I listened there. कुछ foreign affairs पे अभी भी मुझे statements as it is याद हैं, 12 years back की statements मुझे याद हैं, which I listen only once from some thinker. अभी भी मुझे उनकी voice भी याद है. So auditory memory is very powerful. हमारा जो traditional perspective होता है कि बस ये page, किताबें, paper, boring revision, मजबूरी, यूपीएससी, इससे बाहर निकल के इसको इंटरेस्टिंग बना सकते हैं हम लोग. जो वाट एवर मीडिया यू हैव यूज दैट मीडिया, वाट एवर रिसोर्स यू हैव यूज दैट रिसोर्स. अगर आपको रिवाइज करने का मन नहीं कर रहा है, अपने फ्रेंड को बुक दे दीजिए, क्वेश्चन पूछो मुझसे. बचपन में ये करते थे हम लोग, बचपन में करते थे ना क्रॉस क्वेश्चनिंग. तो सेम चीज अभी भी यूज कीजिए, अपने आप को पुल कीजिए, अपने आप को एक्सपोज कीजिए. डोंट ट्राई टू बिकम वेरी स्मार्ट और वेरी इंटेलिजेंट कि सर आई नो एवरीथिंग, आई एम वेरी स्मार्ट, आई रिमेंबर एवरीथिंग. अपने टीचर के सामने कभी मत बनिए. और मैं टीचर नहीं हूं, मैं आपका सबका बड़ा भाई हूं, बिकॉज आपके मेरी उम्र में ज्यादा गैप नहीं है. ठीक है, और मैं भी आपकी एज से गुजरा हूं, आप ही की स्ट्रगल्स मैंने भी फेस किए हैं. अभी सिर्फ यहाँ पे इसलिए बैठा हूँ क्योंकि अब आपके वाला अटेम्प्ट खत्म हो गया. अगर अटेम्प्ट होता तो मैं भी वहाँ बैठा होता आपके साथ में, आप मुझे भैया भैया बोल रहे होते या नाम से बोल रहे होते. तो यहाँ पर टीचर स्टूडेंट वाला रिलेशन नहीं है, ये गैप सिर्फ एक इसलिए गैप है कि हमें अपने लेक्चर की डिलीवरी इस तरह से करनी है, स्ट्रक्चरली हमें इस तरह से स्मूथनेस रहती है हमारे उसमें.
But otherwise, purpose is that you also get the same benefit, or you learn from the things which I learned from my experience, whether I used or did not use, or yeah, मेरे students ने जिन चीज़ों से learn किया है. तो अपनी चीज़ों को, अपने revision को, whatever way you have to do, you should do. But revision is very crucial. ठीक है, तो class notes और book, इसके base पे मैं आपको home assignment दूंगा. Home assignments आप write कीजिए. बेसिकली ये आपके क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में होंगी, डेली आंसर राइटिंग की फॉर्मेट में होंगी. यहाँ से आपको आंसर राइटिंग लिखने का तरीका पता चलेगा और साथ साथ में आपका रिवीजन भी हो जाएगा, कंसोलिडेशन हो जाएगा, और यही आपकी नोट्स मेकिंग हो जाएगी. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू. और डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट के लिए स्पेशली आई टोल्ड यू, क्योंकि देखिए होता क्या है, मैं बताता हूँ आपको. अब सपोज इन द क्लास आई डिस्कस सम कॉन्सेप्ट एंड इट टुक मे बी 40 मिनट्स. 40 मिनट में जाके जो बात निकल के आई, राइट, 40 मिनट में जो बात निकल के आई, इन योर माइंड यू कैन रिप्रोड्यूस सेम थिंग मे बी इन 2 मिनट्स. जो 45 मिनट में मैंने आपको कन्विक्शन डिलीवर की, अभी जैसे लास्ट ऑलमोस्ट 2 आवर्स समय होने वाले हैं, 2 आवर्स से मैंने आपको कुछ डिस्कस कर रहा हूँ मैं. सो यू कैन समराइज दिस डिस्कशन इन मे बी 5 मिनट्स कि सर ने क्या डिस्कस किया था. अभी जो मेरा काम है आपके अंदर कन्विक्शन से डाल रहा हूँ मैं उस चीज़ को, आपके अंदर मैं उसको लेटर एंड स्प्रिट में आपके अंदर डाल रहा हूँ उसको, मल्टीपल वे में, एग्जांपल से मल्टीपल वे में उसको रिमाइंड करके. बट अगर आपको रिप्रोड्यूस करनी हो तो आप उसको लेस नंबर ऑफ वर्ड्स में रिप्रोड्यूस कर सकते हो. सो अगर 45 मिनट में मैंने आपको कोई कॉन्सेप्ट समझाया, इफ आई डिस्कस एनी कॉन्सेप्ट इन 45 मिनट्स, यू कैन रिप्रोड्यूस दैट कॉन्सेप्ट इन 5 मिनट्स इन द ऑडियो. सेव दैट ऑडियो विद द टॉपिक नेम, विद द डेट, लिसन टू दैट नेक्स्ट डे. नेक्स्ट डे प्रोबेबली यू विल नॉट फील मच एडवांटेज, बिकॉज लगेगा कि हाँ ठीक है, ये तो आता ही था मुझे, इसमें क्या है. बट लिसन इट आफ्टर 6 मंथ और इवन आफ्टर 1 मंथ, यू विल फील द एडवांटेज. डू दिस टूडे. आज किसी टॉपिक को लेकर कीजिएगा, चाहे जीएस हो चाहे कोई भी आपके लिए हो, एंड ट्राई इट. राइट द डेट, आज की डेट लिख लीजिएगा और 1 महीने बाद अलार्म लगा लीजिए कि 1 महीने बाद आपको वो वीडियो वापस से सुननी है. आई एम टेलिंग यू, जो 45 मिनट में डिस्कशन हुआ और 5 मिनट में आपने उसको रिकॉर्ड कर लिया, 45 मिनट पूरा आपका याद आ जाएगा. ये 45 मिनट का जो क्रीम है वो आपका टिप्स पे होगा. अल्टीमेटली तो हमें क्रीम चाहिए ना, आपको तो क्रीम निकालनी है ना उसमें से, जो मेन चीज है. तो अगर आपने मेन चीज निकाल ली कंटेंट में से तो दैट इज डन, वही चीज आप आंसर में लिख के आएंगे. किसी कॉन्सेप्ट पे आप अटक जाते हैं कि कोई चीज आपको क्लियर नहीं होती है, बार बार अटकते हैं, तो वहां से रिवाइज कीजिए ना. अब मुझे पास लोग फोन करते हैं प्रीलिम्स 24 में 2 दिन पहले कि सर मैपिंग याद नहीं आ रही है. अगर आपने ऑडियो के लिए बनाई होती 2 महीने पहले तो ये कॉन्सेप्ट, ये इशू ही खत्म हो जाता. आप 2 घंटे में पूरी मैपिंग कर डालते, फिर 2 घंटे लगाते, फिर एक बार रिवाइज कर डालते, जो भी है, मतलब व्हाटएवर. आई एम टेलिंग यू कि आपका खुद का मींस आपका खुद का जो देसी तरीका है, आपका जो पर्सनलाइज तरीका है, उस तरीके से आप ऑडियो रिकॉर्ड कीजिए अपनी भाषा में, इन योर ओन लैंग्वेज. क्योंकि वाट एवर आई एम डिस्कसिंग हियर, दिस दैट इज माय लैंग्वेज. आप जिस तरह से अंडरस्टैंड कर रहे हैं, दैट इज योर लैंग्वेज. अगर आप अपनी लैंग्वेज में चीजों को रिकॉर्ड करेंगे तो यू विल बी एबल टू रिकॉल इट आफ्टर 6 मंथ ऑल्सो. दिस इज हाउ यू कैन ब्रिंग द ऑप्शनल एट योर टिप्स, राइट. तो ऑडियो डिवाइसेस को यूज कीजिए, राइट. और जो नोट्स मेकिंग है, अगर आपको शॉर्ट नोट्स बनाने, आप कहते हो सर शॉर्ट नोट्स बनाने हैं मुझे, तो टॉपर्स कहते हैं इस बात को, तो मिनिमम आफ्टर 3 रिवीजन. सपोज आपको 1 पेजर बनाना है किसी भी टॉपिक का, आई विल टेल यू हाउ टू मेक दिस, बट नॉट बिफोर 3 रिवीजन. व्हाई? बिकॉज बिफोर 3 रिवीजन एवरीथिंग विल, यू नो, you will write, you would tend to write every word in your note, but after 3 revision you will identify ki ye to already yaar ye to obvious hai, matlab ye to obvious hai to isse kyun repeat karna hai mujhe. Only after 3 revision you will be able to differentiate what to write in the notes and what not to write. Okay, normally ye aapka standard hai, but only in very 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 rare cases you may have to make notes in a detailed manner.
वो क्लास में मेरा हो जाएगा, क्लास में करा देता हूँ मैं वो, यहाँ पे क्लास अटेंड करने के बाद में वो काम आपका खत्म हो जाता है, क्योंकि ये क्लास नोट्स का मतलब ये है कि जो डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट है उसको सिंप्लीफाई करना है, इसका मतलब ये है, ठीक है। ये आपका काम है, लेकिन कब काम करोगे? 3 रिवीजन के बाद। मैं भी नोट्स दूंगा आपको पेपर 2 में, रिवीजन नोट्स मेरे पास भी बने हुए हैं, बट आई डोंट सजेस्ट देम फॉर माई क्लासरूम पीपल। क्लासरूम वालों के लिए मैं सोचता हूँ कि आप खुद से प्रिपेयर करो। व्हेन यू प्रिपेयर योरसेल्फ इट डेवलप्स द मसल मेमोरी, ठीक है। तो रिवीजन में ये है, कोई डाउट हो तो बताइए, एनी डाउट। तो आप ट्राई कीजिएगा ऑडियो वीडियो को और बताइएगा, स्पेशली ऑडियो तो कर ही सकते हैं, वीडियो तो आई सजेस्ट फॉर द इंटरव्यू, इंटरव्यू के लिए मैं वीडियो सजेस्ट करता हूँ कि वीडियो रिकॉर्ड कीजिए अपने आंसर्स की और उसको अपने फ्रेंड्स को शो कीजिए, अपने आप खुद से सुनिए, तो यू विल रियलाइज कि व्हाट मिस्टेक्स आर डूइंग। और वीडियो में इस तरह से काफ़ी सारे लोगों ने बहुत अच्छे मार्क्स मिले। इनफैक्ट आदित्य श्रीवास्तव को आई गिव फ्यू टिप्स फ्रॉम वेयर ही गेट गुड मार्क्स इन इंटरव्यू, इस तरह की छोटी छोटी टिप्स मैंने दी उनको और वहीं से उनका कुछ एडवांटेज हुआ, ठीक है जी। हाँ जी, ओके, वेरी गुड क्वेश्चन। इनका क्वेश्चन है कि सर कैन वी लीव एनी वन सब्जेक्ट आउट ऑफ 10 सब्जेक्ट और शुड वी डू ऑल द सब्जेक्ट, ठीक है। तो बेसिकली पहले फेज में तो सारी चीजें करनी पड़ेंगी, ठीक है। हाँ, इन एवरी टॉपिक अगेन आई विल फोकस ऑन लो हैंगिंग फ्रूट्स, रिपीटेड थीम्स, स्ट्रेटजिकली जाएंगे हर जगह पे, लेकिन कंप्लीटली छोड़ना आई डोंट सजेस्ट इनिशियली। अगर बाद में हो जाए, मान लिया बाद में आपको लगे कि यार कोई चीज हो ही नहीं पा रही है, या सपोज इनकम टैक्स का न्यूमेरिकल नहीं हो पा रहा है सर, तो मैं बोलूंगा छोड़ दो, बट अभी ये एटीट्यूड मत रखिए। एवरी सब्जेक्ट हैज सर्टन टफ टॉपिक, सर्टन ईजी टॉपिक, तो कम से कम ईजी टॉपिक तो आपके टिप्स पे होने चाहिए, क्योंकि कॉमर्स में जो कंपल्सरी क्वेश्चन होता है वो तो आ ही सकता है। तो छोड़ने का सवाल अभी नहीं करेंगे, हो सकता है कि मैं आपको बोल दूं एग्जाम से एक हफ्ते पहले कि छोड़ दो, बट वो तभी बोल सकता हूं, अभी नहीं बोल सकता उस चीज को, जब आप उस स्टेज पे होगे कि आपके पास में टाइम कम है और आपके पास में करो उम्र वाली स्थिति है कि अब नहीं, अगर इसको करने बैठे तो फिर नुकसान बड़ा हो जाएगा, तो उस समय छोड़ने के लिए बोलूंगा, अभी छोड़ने के लिए नहीं बोलूंगा मैं, ठीक है। तो ये सब चीजें ऐसी हैं कि जो एक फ्लो फ्लो में आपको रियलाइज होंगे कि हाँ ये छोड़ने वाली चीज है, तो छोड़ सकते हो, बट अभी ये नहीं करेंगे हम उस काम को, ठीक है। टारगेट तो है कंप्लीट करने का। देखो मेन चीज क्या है ना, कि हम लोग पहली बात तो अभी जो सब्जेक्ट्स करेंगे वो सबसे इम्पोर्टेंट वाले सब्जेक्ट होंगे। पेपर 2 का भी मैं आया नहीं हूँ, पेपर 2 का भी डिस्कस कर लेते हैं। पेपर 2 में 2 सेक्शंस वी हैव, सेक्शन ए OTOB एंड HRM IR। वेटेज की अगर हम बात करें तो वेटेज इज OTA वेटेज इज 90 मार्क्स टू 130 मार्क्स, एंड सेम इज द केस फिस OB। यहां पर आपका हंड्रेड टू हंड्रेड एंड 40 एंड 60 to 100। हियर ऑल्सो क्वेश्चन 1, 2, 3, 4, क्वेश्चन 5, 6, 7, 8। 1 इज कंपल्सरी, क्वेश्चन 5 इज कंपल्सरी।
here in the OTOB, these are a bit more conceptual. And there is some use of thinkers, ideas. In HRM-IR, these are more of, these require more of value addition. That means here we need examples. Examples to hamein yahan pe bhi chahiye, OTOB mein bhi, diagrams. But we don't have much concepts. यहाँ पर हमारे पास ज़्यादा concepts नहीं है, ठीक है? OTOB takes more effort, more time. HRM-IR take less effort, less time, ठीक है? Here also the concept remains same. We have to go back to the previous question, find the important themes, home assignments, previous questions, revision. Everything remains same, right? डिफिकल्ट तो देखिए डिफिकल्ट तब होता है जब आप उसको पढ़ो ना, ठीक है? ओबी थोड़ा कॉन्सेप्चुअल ज्यादा है. ओबी में मोटिवेशन थ्योरीज, लीडरशिप थ्योरीज है ना, वहां पर थोड़ा टेक्निकलिटी है, लेकिन जब हम उसको पढ़ेंगे तो वो चीज आपकी खत्म हो जाएगी. नाउ सिलेबस ऑफ पेपर टू, ये हमारा सिलेबस है. Here also you see the concepts are given very clearly. Clearly concepts दिए हुए हैं. ये मैं आपको share कर दूंगा ये file. ये आप print करेंगे, अपने room में paste करेंगे, right? और जैसे जैसे हमारा subject move करेगा वैसे वैसे आप इसको visualize करेंगे. You will stay with this, right? ये बहुत अच्छा एक आपका सिलेबस का क्लासिफिकेशन दिया हुआ है इसमें, ठीक है? तो आप इसको प्रिंट करके, इनफैक्ट आपको तो जो ऑफलाइन वाले आपको तो प्रिंट हम ही दे देंगे, है ना? आप इसको बस पेश कर लीजिएगा. ओके, सो कैन वी कंप्लीट टुडे सेशन, राइट? नेक्स्ट क्लास विल बी डेडिकेटेड फॉर द आंसर राइटिंग. क्योंकि आंसर राइटिंग का इंपॉर्टेंस क्या है, आंसर राइटिंग इज द लेंस थ्रू विच वी स्टडी एवरीथिंग. Because if we know what exactly we need for writing good answer, then we can focus on the right thing in the content also. तो हम content में हर चीज को समझ पाएंगे कि why we are studying a definition, definition में कितने words की definition हमारे पास होनी चाहिए, how many definitions we need, content के अंदर भी how many points we should have in our mind, हमारा सोचने का तरीका क्या होना चाहिए, which content to utilize where, introduction, body, conclusion, क्या spacing करें, everything, ठीक है? तो माइक्रो लेवल पे हम उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है? नेक्स्ट क्लास विल फोकस ऑन दैट, ठीक है? थैंक यू.